we will go ahead with a new phase and a new topic. The topic is about insurance, both life and non-life. And the new phase is none other than Ms. Sagarika Biswal, who is the marketing manager of Bajaj Alliance. I must extend my thanks to Biswal ma'am on behalf of the university for accepting our invitation in delivering the lecture on insurance. And I also welcome to this forum my colleague Sri Khirochandra Maharana and the man behind the scene, Sri Rudrata Das. Friends, insurance, we can call it a boon to mankind as well as economy. If we go back in the history or even 25, 30 years back also, life insurance was only there. Even people were not comfortable or aware of going for life insurance. And we understood insurance means life insurance corporation. The insurance sector in our country is vibrant, and gradually we have entered into non-life insurance, and the latest entrant is health insurance, which is highly popular. In your course, it is a chapter, rather we can say it is a block under management of financial services. Today we will be discussing the insurance service under the broad heads of life insurance, non-life insurance, and insurance broking service. What is insurance broking and how it is implemented? What is the growth of insurance sector? Mostly in the public sector, it is 12 to 13%, and in private sector, it is around 17%. The formidable players in insurance sector, in the public sector, is none other than Life Insurance Corporation of India, and in non-life, it is General Insurance Corporation, having four subsidiaries. There are a good number of private players also in the fray, and they are doing quite well. The details about the various activities under insurance, which is based on Uberima Fidei or utmost good faith, will be discussed by Ms. Sagarika Biswal today. And I will not encroach upon her domain by taking more time. Rather, I would like to request her to deliberate on the topic. Before that, my simple request to her is that she should introduce herself, because I know her as a marketing manager of Bajaj Alliance, and her name, rather her background, a little bit introduction will be better for all of us. Thank you, Rudra. Thank you, Firoz. Thank you, ma'am, for accepting our invitation. Please go ahead. Now this stage is all yours. Thank you very much. Thank you all. Thank you, sir. So hi, everyone. And this is Sagarika Biswal. And I have done my engineering in electronics and communication engineering. And after that, I have pursued my PGDM, like in the marketing and analytics major and finance minor, to like facilitate every kind of area in my life, professionally and personally. And my hobbies are like sightseeing, traveling, and obviously cooking. And I should not take much time in that. Let's start our topic. Like today I have I have for you, like, for the insurance services, let's talk about insurance. Okay, so let me first share you the PPT. Okay, so before starting insurance services, let me tell you one thing. Like as sir told, like it is the boom, like other industries like banking services, IT and FMCG, and every of the except of every industry, we are seeing insurance is a boom. Why? Because it is gradually increasing.
and there is no stopping here because everywhere there is risk associated with this, and every individual, every entity, everybody has some risk associated when they are coming out of their comfort zone. So insurance is coming in the picture. And before that, I should tell you, insurance service industry is not only just they are not only doing some charity for the people, like they have to take money and give the service back. It's also the business entity where they are pulling the services and they are also doing profit in that. So in this also, building your career is also, it is very big deal because jahan hum log sab sochte hain ki life is full of new things. So here you can also find many products, services, and when you are meeting people, you have you are experiencing many things. So let's start. As I told, we have to take the risk, and let me say, what is a risk? When normally in life we are sitting in home, anything can happen. Like sometimes earthquake can happen, or sometimes the floods will come and something. So in home also there is sometimes, because here the power will go, or sometimes any kind of uncertainty will come. So everywhere the risk is there. Agar hum bolenge ki hum log bina risk ka kuch karte hain, to I don't think it is no. So to come out of your comfort zone, you have to take the risk. But personally, I'm saying. So in the business entity, जब हम लोग कोई भी business start करते हैं, शुरू करते हैं, and every कुछ भी कर रहे हैं, shopkeeper और ज्वेलरी और any normal house, हमारे assets सब, जैसे कि house हुआ, अपनी motors हुए, vehicles हुए, तो यहाँ सब जगह पे हम लोग को उस जगह पे जब हम लोग लेते हैं, तो after uses there is certain risks, something can happen to that. So when we are spending large sum of money about on that, so we have to secure that. So in that, so the risk come, the uncertainty and the loss come for that. So that loss can be financial, personal, anything. In a family, if the guardian will die, so it is a personal loss. And I have a car and it met with an accident, and after that what will happen? So if I have no money, so then I lost my car also. So here, so with that on every kind of risk scenario, we have to come, we don't know what we have to do. So in that, the insurance sector is to come. They come here and they feel they come with a helping hand, okay, whatever you are facing, we will help you with some certain amount of some paperwork or some certain amount of premium work. So before going to that details, hum log risk samajh gaye, koi bhi losses ho raha hai uncertainty se leke, jo koi bhi chhota sa bhi ho sakta hai, medium ho sakta hai, high ho sakta hai, personal ho sakta hai, industrial ho sakta hai, any type of, any systematic ho sakta hai. To yahan pe everything is all about risk. To risk ko jab hum log management kar rahe hain, to personal level pe jab kar rahe hain, to financial mein agar loss ho gaya to hum log ke paas us time pe paisa nahi hai, to is jagah pe risk ko management karna hai. To yahan se hum log shuru karenge, then come to insurance. तो इंश्योरेंस इंश्योरेंस इंडस्ट्री क्या करता है यहाँ पे, जहाँ पे जब आपका रिस्क जब आ रहे हैं, तो वहां पे वो लोग अपना रिस्क मैनेजमेंट करते हैं, वो लोग एक फाइनेंशियल टर्म में. फॉर एग्जांपल, मेरा घर है, मेरा घर 50 लाख का है, मेरा 50 लाख का घर को अर्थक्वेक हुआ या फिर लाइटनिंग हुआ या फिर कोई शॉर्ट सर्किट हुआ, कोई भी तरह का हजारियस, कोई भी रिस्क के कारण, अनसर्टेनिटी के कारण, अगर मेरा घर को कुछ नुकसान पहुंचा, बिल्डिंग का मटेरियल गया, प्लिंथ गया, या फिर कलर्स अफेक्टेड हुए, या फिर दीवार टूट गए, तो इस जगह पे कहाँ अगर मेरा पूरा 50 लाख जाएंगे या फिर छोटे अमाउंट जाएंगे, यहाँ पे क्या करेंगे? अगर मैं इंश्योरेंस करके रखी हूँ, तो ये जगह पे इंश्योरेंस कंपनी, अगर मेरा सारा डॉक्यूमेंट सही हो, तो वहां पे वो लोग मुझे 50 लाख दे देंगे विद सम सर्टेन अमाउंट ऑफ डेप्रिसिएशन और सम सर्टेन अमाउंट ऑफ डिडक्टेबल, डिपेंड्स ऑन द क्लेम सेटलमेंट प्रोसेस हाउ इट हैपेंड. सो वहां पे जब दे देंगे, तो वहां पे क्या होगा, मेरा अगर 50 लाख का नुकसान हुआ है और मुझे 50 लाख मिल गए, तो मेरा फाइनेंशियल लॉसेस और नहीं रहा, तो वहां पे इंश्योरेंस कम टू द पिक्चर. सो इट कम्स, आई कैन से इंश्योरेंस इज द सर्विस.
हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, जैसे कि अलग जगह पे एफएमसीजी पकड़ लो, कहीं पे भी, मतलब कहीं पे जाओ, आपको प्रोडक्ट बेचना होता है। यहाँ पे हम लोग प्रोडक्ट नहीं बेचते हैं, यहाँ पे हम लोग सर्विस बताते हैं, और हम लोग तभी पिक्चर में आते हैं तब जाके जहाँ पे कोई लॉसेस होता है, पर्सनल लेवल में हुआ या फिर एसेट लेवल में हुआ या फिर लाइबिलिटी लेवल में हुआ। तो अगर मेरा खुद का कुछ नुकसान हो रहा है उसके बाद क्या होगा, देयर इज ए क्वेश्चन मार्क। डेफिनेटली अगर मेरा कोई चीज में खरीदी हो उसका लॉस हो गया उसके बाद फिर क्वेश्चन मार्क, फिर कैसे हम वो चीज को लेके आए, या फिर मेरे वजह से किसी थर्ड पर्सन को किसी को नुकसान हुआ उस जगह पे भी क्वेश्चन मार्क, तो उसका क्या होगा, तो उसका फैमिली को, ये सारे जगह पे इंश्योरेंस कम्स टू द पॉइंट वहां पे वो मिडिल में आता है और बोलता है कि वी आर हियर टू हेल्प। सो दिस इज ऑल अबाउट इंश्योरेंस रिस्क मैनेजमेंट। और जो अन इवेंट और जो अनसर्टेनिटी के कारण जहां पे कुछ इवेंट हो जाता है वहां पे इंश्योरेंस ये आपको आपका फाइनेंशियल टर्म के हिसाब से आपको हेल्प करता है, डेफिनेटली। सो मूविंग फॉरवर्ड दैट, सो हियर वी हैव रिटन द इंश्योरेंस इज अ प्रोटेक्ट अगेंस्ट द फाइनेंशियल लॉसेस, डेफिनेटली। एंड यहाँ पे आपको इंश्योरेंस कैसा होता है, यहाँ पे जो इंश्योरेंस कंपनी होता है उसको इंश्योरर बोलते हैं, और जो इंश्योरेंस करते हैं, जो कस्टमर हैं, जो हम हैं, जो हम पॉलिसी लेते हैं कस्टमर लोग, ये इसको बोलते हैं इंश्योर्ड पर्सन बोलते हैं। तो यहाँ पे इंश्योरर और इंश्योर जो दोनों जगह पे है दो जन इन्वॉल्व होते हैं, तो वहां पे ये दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट रहता है, लाइक कस्टमर को जो चाहिए होगा कि मुझे ये चाहिए, तो वो उस हिसाब से वो पॉलिसी मांगा होगा, उसके लिए वो एक प्रीमियम पे करता है, छोटा हुआ बड़ा हुआ, लेकिन उसके लॉसेस के सामने वो प्रीमियम छोटा ही रहेगा डेफिनेटली। क्योंकि अगर 50 लाख का वो सम इंश्योर्ड के लिए कुछ ले रहा है तो उसके लिए अगर हम लोग 10 हजार भर रहे हैं तो 10 हजार प्रीमियम भर के अगर वो 50 लाख कुछ लॉसेस होने के बाद 50 लाख ले रहा है, सो दैट इज ही गॉट हिज अमाउंट डेफिनेटली। सो यहाँ पे इंश्योरर और इंश्योर दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट होता है, लाइक कस्टमर वांट समथिंग एंड द इंश्योरर विल प्रोवाइड दैट सेम थिंग विद एक्सचेंज ऑफ ए प्रीमियम एंड सम क्लेम अमाउंट्स, लाइक सम डॉक्यूमेंट्स, लाइक दे बोथ विल एग्री टू द लाइक दिस द कंडीशंस वी आर गोइंग टू पे यू, और दिस कस्टमर विल आल्सो एग्री दिस इज द थिंग फॉर दैट आई एम गिविंग माय प्रीमियम। सो यहाँ पे इंश्योरेंस का ये क्लियर पिक्चर है, उसमें और कुछ इधर नहीं होता है, खाली बस एक प्रीमियम जाता है और एक एग्रीमेंट रहता है दोनों के बीच में कि हाँ आपका ये चीज को हम लोग इंश्योर करेंगे अगेंस्ट दिस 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 पेरिल्स, पेरिल्स इन द सेंस जहाँ पे जो रिस्क हम बोल रहे हैं वहां पे जब रिस्क नॉर्मली बता रहे हैं, जैसे कि नॉर्मल रिस्क तो कुछ भी हो सकता है, अगर कहीं पे बाढ़ आया, स्ट्रॉम आया, लेकिन कहीं पे पानी जम के, जैसे कि इंडनडेशन बोलते हैं जिसको पानी जम के वहां पे खराब कर रहे हैं, बुश फायर हुआ या फिर लाइटनिंग हुआ कोई भी तरह का, तो वहां पे आपका जिस तरह का भी सिनारियो हो रहा है उस जगह पे अगर आपका लॉसेस हो रहे हैं इंश्योरेंस कंपनी इज गोइंग टू पेबल फॉर यू ऑन एक्सचेंज अमाउंट ऑफ दिस प्रीमियम। सो तो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट दोनों पार्टी के अंदर होता है, इंश्योरर एंड इंश्योर्ड। सो वहां पे उसके बाद हम लोग इसके बाद हम लोग बात करते हैं लाइक द रिस्क पूलिंग और रिस्क ट्रांसफर और समथिंग लाइक दैट। लाइक ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, लाइक व्हेन देयर इज नो इंश्योरेंस फॉर ए प्रॉपर्टी फॉर एग्जाम्पल, सो दे आर बाई चांस सम फायर इफ द बिल्डिंग कॉट फायर, सो व्हाट यू हैव एंड द बिल्डिंग यू हैव टुक एंड यू हैव बिल्ड विद द लोन फ्रॉम ए बैंक, एंड फॉर एग्जाम्पल आपने 30 लाख का लोन लिया है और आपने बिल्डिंग बनाया है और आपका घर अर्थक्वेक से कुछ नुकसान हो गया, तो वहां पे आपका घर गया तो आपके पास तो अभी 30 लाख का आपके पास कुछ होगा नहीं, एंड उसके बाद आप लोन भी लिए हो, ऑन टॉप ऑफ दैट यू आर इन फीलिंग, मतलब आप अपना इंटरेस्ट भी भरते हो, तो यहाँ पे क्या होगा अगर आपके पास इंश्योरेंस कॉपी नहीं है, मतलब आपने इंश्योरेंस बनाया नहीं है, आपका पर्सनल इंटरेस्ट नहीं था या फिर आपके पास नॉलेज नहीं था कि इंश्योरेंस क्या होता है, इस जगह पे क्या होगा, तो ये जगह पे एवरी लॉस इज फॉर यू ओनली, आपको बियर करना होगा बैंक का कॉन्सिक्वेंसेस, अपना घर का कॉन्सिक्वेंसेस एंड एवरीथिंग, सो द रिस्क इज ऑन योर हैंड ओनली। तो अगर इस जगह पे आप इंश्योरेंस करवा के रखे हो तो यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी आपके बीच में आके एक मीडिएटर हेल्प के हिसाब से आएगा और यहाँ पे आपको हेल्प कर सकता है विथ योर प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स। सो ये होता है इंश्योरेंस। तो वहां पे अगर हम जैसे पहले बोले थे कि इंश्योरेंस कंपनी यहाँ पे चैरिटी करता नहीं है, वो भी बिजनेस करने आया है, तो वहां पे क्या होगा, वो ऐसा बहुत जनों से लाइक एक ग्रुप, फॉर एग्जाम्पल देयर आर 100, मतलब फॉर एग्जाम्पल वी टेक 100 पीपल, फ्रॉम 100 पीपल दे हैव टेकन सम अमाउंट ऑफ प्रीमियम फॉर सर्टन
for their for securing their assets, and on they keep their money. They will keep their money, but on in middle that in among of them, अगर दो चार जन का भी घर टूटा या फिर कुछ भी उनका प्रॉपर्टी नुकसान हुआ या फिर उनका कुछ का कुछ नुकसान हुआ, तो यहाँ पे जो वो एक्यूमुलेट करके रखा रहता है वो पैसा, वहां से वो उनको पे करता है. तो इट्स लाइक दे डोंट हैव देयर ओन मनी इनिशियली. लाइक जब शुरू करते हैं दे पुल द मनी फ्रॉम द कस्टमर्स, दे एक्यूमुलेटेड इट एंड देन दे ट्रांसफर इट टू द कस्टमर व्हेन दे रिक्वायर्ड. बिकॉज हमारे हर टाइम पे हर जगह पे इतना नुकसान होता नहीं है, ये पूल एंड ट्रांसफर के हिसाब से ही होता है. तो ये पॉलिसी और ये एक पॉलिसी जब भी होता है एक सर्कल के अंदर होता है. कस्टमर से पैसा आएगा इंश्योरेंस कंपनी के पास, इंश्योरेंस कंपनी उसको रखेगा वहां पे, जब जहां पे नुकसान होगा वहां से वो उसको ट्रांसफर करेगा विथ प्रॉपर वेरिफिकेशन एंड डॉक्यूमेंट्स. तो ये पूलिंग एंड जो ट्रांसफर होता है, तो ये इज द वेरी बिग डील जो कि इंश्योरेंस कंपनी करवाता है. उसके बाद हम जब बात कर रहे हैं इंश्योरेंस की, तो अब जो इंश्योरेंस तो शुरू हो गया, लाइक सर सेड दैट टाइम कि इट हैज स्टार्टेड लाइक लाइफ इंश्योरेंस स्टार्टेड फर्स्ट एंड देन कम्स टू जनरल इंश्योरेंस. सो उस जगह पे इंश्योरेंस की जरूरत क्यों पड़ी? लाइक रिस्क तो था, लाइक हम लोग अपना रिस्क फुलफिल भी करते थे, कभी कभी नुकसान भी होता था, लेकिन ये सबको जरूरत क्यों पड़ी और किस हिसाब से ये लोग क्लॉजेस एंड कंडीशंस शुरू किए? लाइक हम लोग को कोई बोलेगा कि मेरा घर टूट गया मुझे पैसा दे दो, मैंने इंश्योरेंस लिया है, ऐसा नहीं होगा. या फिर मेरा डेथ हो गया उसके बाद मेरे घर को पैसा दे दो अगर मैंने प्रीमियम भरा है, ऐसा नहीं होता है. उस क्या क्या क्लॉजेस रहेंगे? तो यहाँ पे इंश्योरेंस जब हम बोलते हैं उसके साथ इंश्योरेंस अंडर राइटिंग इज ऑल्सो प्लेज ए वेरी बिग रोल. क्योंकि इंश्योरेंस अंडर राइटिंग ये होता है, वो लोग कंडीशंस एंड क्लॉज दोनों को मैंशन करते हैं, डिपेंड्स ऑन डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ रिस्क एंड वहाँ पे क्या क्या एसोसिएटेड हो सकता है, क्या क्या सिनेरियो अराइज हो सकते हैं एंड क्या क्या लाइक सिनेरियो होने के बाद वहां पे हम लोग कितना हिसाब से पेबल कर सकते हैं. क्योंकि यहाँ पे अगर वो लोग अगर कुछ चेकलिस्ट नहीं रखेंगे और जहां पे मुझे 50 लाख नुकसान हुआ है तो मुझे 50 लाख ही देना पड़ जा रहा है, तो वहां पे कंपनी एक टाइम पे आएगा, अगर सब जगह पे नुकसान होगा कंपनी लॉस में आ जाएगा. तो इट्स नॉट दे आर पुटिंग देयर ओन प्रोटोकॉल्स. लाइक बैंक में भी जा रहे हो आप, लोन लेते हो बिना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, बिना आपका प्रॉपर्टीज वेरिफिकेशन या फिर आपका अपना आइडेंटिफिकेशन नहीं होगा तो कोई आपको लोन देगा नहीं. आप उसके सर्टन चीजें रहता है, मतलब सर्टन गाइडलाइंस रहते हैं जहाँ पे आपको उसी हिसाब से फॉलो करके बैंक भी आपको लोन देता है. लाइक सिविल स्कोर हुआ, बहुत चीज है, आईटी रिटर्न हुआ. तो सेम चीज इंश्योरेंस भी ऐसा हम हर किसी को नहीं दे देते. फॉर एग्जाम्पल एक घर हुआ, हम वहां पे घर के आसपास मतलब रिवर है और रिवर में एवरी ईयर बारिश के टाइम पे वहां पे फ्लड आता ही आता है. तो वहां पे अगर हम बस कस्टमर को अगर हम लोग इंश्योरेंस दे रहे हैं, ये हमारे लिए लाइक प्रॉफिटेबल है क्योंकि हमको प्रॉफिट भी तो कमानी है इंश्योरेंस मतलब वो इंश्योरेंस कंपनी को, तो वो प्रॉफिटेबल नहीं है. तो वहां पे वो लोग क्लॉजेस रखेंगे कि हम आपको इस कंडीशन पे कर सकते हैं. आपने अगर वहां पे घर बनाया है एक रिस्क एरिया एसोसिएटेड जगह पे जहां पे हर साल बाढ़ आता है, तो आपने क्या क्या प्रिकॉशन लिया है? घर को ऊंचा बनाया है कि आपसे कितना दूर है, मतलब सो मेनी कंडीशन विल कम. तो वहां पे इस जगह पे यहाँ पे अंडर राइटिंग यहाँ पे रिस्क कैलकुलेट करता है हर तरह का आपका एसेट से और इंडिविजुअल से कि इस इंसान को अगर हम लोग पॉलिसी दे रहे हैं सर्टेन उसके अपने जरूरत के हिसाब से कोई भी चीज के लिए, उसका प्रॉपर्टी सेफ के लिए या फिर उसका इंडिविजुअल सेफ्टी के लिए या फिर एक्सीडेंटल के लिए कोई भी चीज के लिए, तो हम उसको देने से हमारा कितना प्रॉफिट होगा और हम उसका रिस्क किस हिसाब से कैलकुलेट करें ताकि प्रीमियम उस हिसाब से बोलें ताकि हमको भी प्रॉफिट और उसको भी प्रॉफिट. तो वहां पे अंडर राइटिंग कम्स टू द पिक्चर. तो दे पुट द क्लॉजेस फॉर एवरी रिस्क, फॉर एवरी प्रॉब्लम एसोसिएटेड फॉर द इंश्योरेंस कंपनी, फॉर द कस्टमर एंड द कंपनी. इट इज द कंडीशंस और यू कैन से द चेकलिस्ट. और ये ऐसा नहीं कि कहीं पे शुरू से आज तक वो कॉन्स्टेंट रहा है. इंश्योरेंस ऐसा बढ़ रहा है आजकल, तो वहां पे हम लोग ये बोल सकते हैं कि ये आपका हर कंडीशन के हिसाब से चेंज होता रहता है. और जैसे कि अभी बारिश का मौसम है, बारिश के मौसम के टाइम पे पानी आएगा
हवा चलेंगे तो बहुत चीजें नुकसान होता है, जैसे कि हमारे फनी आया, अम्फान आया, तो इस तरह का उस जगह पे कैसे कैसे कंडीशन चेंज होते रहेंगे, किस हिसाब से, अगर आपका पुराना पॉलिसी है उसको हम लोग कंटिन्यू टाइम पे कर रहे हैं तो उसको क्या बेनिफिट है, अगर ब्रेकिंग हो गया, मतलब इंश्योरेंस अभी आज का डेट पे खत्म हो रहा है, 2 दिन नहीं लिया, 4 नंबर दिन के बाद ले रहे हैं, तो वहां पे उनका क्या नुकसान है, ये सब जगह पे अंडरराइटिंग, अपना जो अंडरराइटर होता है वो क्लॉजेस देता है कि ये कंडीशंस फुलफिल करेंगे तब जाके हम लोग इंश्योरेंस पे करेंगे, तो वहां पे इंश्योरेंस अंडरराइटिंग हम इसीलिए बोल रहे हैं, जो कि ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है अपना हर इंश्योरेंस में, अगर कोई प्रॉफिट कमा रहे, फॉर एग्जाम्पल टेक द कंपनी, पब्लिक सेक्टर कंपनी हुआ या फिर प्राइवेट सेक्टर कंपनी हुआ, वहां पे अगर अंडरराइटर हर चीज को ओके करेंगे तो वहां पे उनका लॉसेस और देयर बिजनेस प्रॉफिट विल बी लेस, तो वहां पे वो लोगों को क्लॉजेस देखना पड़ता ही है, तो वहां पे कवरेज देने से पहले वो लोग चांसेस और प्रॉफिट देखेंगे और वहां पे कितना रिस्क देख के कैलकुलेट करके वहां पे करते हैं। तो यहाँ पे हम और एक चीज भी बोलना चाहेंगे लाइक अंडरराइटिंग चीज के ऊपर, देयर आर मेनी थिंग्स वी आर कवरिंग लाइक इन द फर्दर स्लाइड्स स्लाइड्स आई विल अबाउट लाइफ इंश्योरेंस एंड जनरल इंश्योरेंस और नॉन लाइफ इंश्योरेंस और व्हाटएवर, सो इन दैट, तो अगर एक इंसान का डेथ होने के बाद उसको क्या क्या मिलना चाहिए वो लिखते हैं, तो अपार्ट फ्रॉम लाइफ जो भी हो रहे हैं वहां पे जनरल जाएंगे, और जनरल में हम लोग हर कुछ कर सकते हैं कस्टमर के डिमांड के हिसाब से, विद टाइम जो भी कस्टमर मांग रहे हैं, जिस हिसाब से जिस चीज की जरूरत पड़ रहा है, हमेशा विद टाइम इट इज चेंजिंग, लाइक डिफरेंट डिफरेंट इंश्योरेंस पेपर्स आर कमिंग, न्यू न्यू प्रोडक्ट सर्विस आर कमिंग, एंड उस जगह पे क्लॉजेस अपनी अंडरराइटर रखते हैं, फॉर एग्जाम्पल मूवी फिल्म स्टार हुए, वो लोग आजकल कॉस्मेटिक सर्जरी बहुत करते हैं, लाइक कोई अपने हेयर्स को रखते हैं अच्छा, कोई अपने पैरों को, हाथों को, कोई भी अपनी बॉडी पार्ट को सुंदर बनाने के लिए कुछ भी करते हैं, तो वहां पे भी ये सबको वो लोग इंश्योर कर सकते हैं, लाइक फॉर एग्जाम्पल आई हैव इंश्योर्ड माई पाम, तो इन केस देयर इज सम प्रॉब्लम विल हैपन इन इन अ ईयर और इन माय पॉलिसी पीरियड, सो अगेन द इंश्योरेंस कंपनी विल गिव मी द मनी सो दैट आई कैन, मतलब मैं अपनी पाम को फिर से ठीक कर सकता हूँ, तो ये इस तरह का हर कुछ, कोई भी कंडीशन विद टाइम ये चेंज होता रहता है, तो यहाँ पे अंडरराइटिंग काम करता है, तो अंडरराइटिंग का क्लॉजेस के बिना हम कोई भी इंश्योरेंस कंपनी इसको आगे नहीं फर्दर कर पाते हैं, क्योंकि वहां पे वो लिखा होता है कि इस क्लॉजेस के कारण हम ये चीज करेंगे, तो अंडरराइटिंग इज इंपॉर्टेंट। तब अब आते हैं इंश्योरेंस, तो इंश्योरेंस नो मैटर इट इज लाइफ और नॉन लाइफ, वहां पे दोनों जगह पे कुछ प्रिंसिपल होते हैं, बेसिक प्रिंसिपल होते हैं, जहां पे ऑन ये सब जो वर्ड्स हैं, यही वर्ड्स के आगे हम लोग अपना एग्रीमेंट देते हैं, हम अपने आगे कुछ भी कर सकते हैं, मतलब हम कस्टमर के साथ रिलेशन बनाते हैं, तो यहाँ पे जो रिलेशन की हम बात किए, तो इंश्योरेंस नॉट नथिंग बट ए बिल्डिंग द रिलेशनशिप और कीपिंग द ट्रस्ट, लाइक हम आपको कुछ बोले हैं कि हम आपको ये देंगे, बस मुंह में बोल दिए, अब मुंह में तो बोलने में तो कुछ होता नहीं है, अगर हम आपको पैसा देना है तो हम आपके पास अगर एग्रीमेंट पेपर नहीं रखे हैं तो हम किस हिसाब से आपसे मांगेंगे, लोग चेंज होते हैं, तो वहां पे इस तरह का कुछ कुछ चीजें होते हैं जो कि इंश्योरेंस के इंडस्ट्री में बहुत ही इंपॉर्टेंट प्ले रखते हैं, जो कि पहला हुआ ऑटमोस्ट गुड फेथ। इन ऑटमोस्ट गुड फेथ यहाँ पे अगेन इंश्योरर और इंश्योर दोनों इन्वॉल्व हैं, और इंश्योर इंश्योर अगर जब इंश्योर जो कस्टमर है वो जब पॉलिसी लेता है, फॉर एग्जाम्पल ही इज टेकिंग पॉलिसी फॉर हिज व्हीकल, लाइक उसका कार के लिए वो ले रहा है, और कार के लिए ले रहा है और वहां पे वो बोलेगा कि मेरा कार प्राइवेट में यूज होता है, लाइक हम यूज करते हैं, लाइक वो खाली वो ही बस ड्राइव करता है और कमर्शियल पर्पज में यूज नहीं होता है, लाइक वो कहीं पे टैक्सी स्टैंड में दिया नहीं है, समथिंग लाइक दैट। तो वहां पे क्या होगा, तो कस्टमर के बोली के हिसाब से एंड उसका आरसी कॉपी के हिसाब से जहां पे जैसा लिखा है कि प्राइवेट, तो हम वो इंश्योरेंस कंपनी को ये डिटेल्स दिया, तो इंश्योरेंस कंपनी ने उस हिसाब से उसका इंश्योरेंस करवा दिया, कस्टमर ने अपना डिटेल्स दिया, इंश्योरेंस ने करवा दिया विद द पेपर कि हाँ आपका ये कंडीशन के हिसाब से हम लोग ने ये इंश्योरेंस बनाया है और इस चीजों के बाद हम आपको पेमेंट करेंगे। यहाँ पे क्या होगा, अगर कस्टमर उसको कमर्शियल यूज किया है, लाइक अपना चलाता था लेकिन कभी कभी अपनी गाड़ी को भाड़ा में भी दे देता था, एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो वहां पे क्या होगा, तो कस्टमर जब कमर्शियल यूज किया है और बाय मिस्टेकली एक्सीडेंट हैपेंड, अब एक्सीडेंट जब हो गया वहां पे क्या होगा,
अब क्लेम आया, क्लेम आने के बाद इंश्योरेंस के जो सर्वर होंगे वो जाएंगे वहां जाके वो लोग चेक करेंगे और उनको पता चला कि यहाँ पे तो वो पर्सनल यूज हुआ ही नहीं था, यहाँ पे कमर्शियल यूज हुआ था, यहाँ पे बाहर के लोग आए थे और वहां पे वो कोई साइट सीइंग में गए थे। तो वहां पे वो उसका रिपोर्ट जब दिया, ऑन ऑन दैट बेसिस इंश्योरेंस कंपनी देखेगा तो हमारा पॉलिसी तो प्राइवेट यूज के लिए हुआ था, ये कमर्शियल यूज के लिए हुआ है, तो इंश्योरेंस पेबल इज डिक्लाइंड। और वहां पे कस्टमर बोलेगा हमको आपने पेमेंट क्यों नहीं किया, तो वहां पे इंश्योरेंस इंडस्ट्री आपको बोलेगा यहाँ पे आपका जो डिक्लेरेशन था कि प्राइवेट कार यूज है, हम लोग प्राइवेट यूज करते हैं, वो गलत वो है था और आपने यूज किया था कमर्शियल में, तो यहाँ पे हम दोनों के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ था, जो फेथ था वो टूट गया। तो इसमें अटमोस्ट गुड फेथ कम्स टू द पिक्चर। लाइक यहाँ पे जो भी इट्स वाइस वर्सा, लाइक आपको इंश्योरेंस भी जो बॉन्ड देते हैं, आपका कोई भी इंश्योरेंस करने के बाद जो बॉन्ड पेपर देते हैं, लीगल ड्यूटी पेपर देते हैं विद ऑल इंफॉर्मेशन की ये कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है, ऑन ऑन दिस बेसिस वी आर गोइंग टू पे यू। और वो सब लिखने के बाद अगर पे नहीं कर रहे हैं तो कस्टमर कैन ऑल्सो पुट ए चार्ज फाइल टू द कंज्यूमर फोरम। सेम इट्स द वाइस वर्सा, लाइक यहाँ पे इंश्योर्ड और इंश्योरर दोनों दोनों को अपना जो भी चीज के लिए इंश्योरेंस करवा रहे हैं दोनों को एक दूसरे के लिए फेथफुल होना होता है एंड डिस्क्लोज करना होता है कि हम इस चीज के लिए कर रहे हैं और हमको इतना चाहिए, इतना चीजों के लिए चाहिए। अगर वो लोग उस हिसाब से प्रीमियम दे रहे हैं एंड द डॉक्यूमेंट्स आर वेरी गुड एंड वेल एंड फाइन, इंश्योरेंस इज पेबल। तो यहाँ पे अटमोस्ट गुड फेथ इज वेरी मच इंपॉर्टेंट। जो भी डिटेल्स जो भी इंफॉर्मेशन शेयर हो रहा है दोनों के बीच में, इट शुड बी वेरी मच ट्रांसपेरेंट विथ द फेथ। देन वी कम टू द इंसुरेबल इंटरेस्ट। यहाँ पे इंसुरेबल इंटरेस्ट जो होता है, यहाँ पे अगर फॉर एग्जाम्पल हम लेते हैं एक यूजर अपना मतलब अपने घर में उसका वाइफ है, दो बच्चे हैं, मम्मी पापा हैं, तो वहां पे आपका क्या हो रहा है, वो अपना लाइफ इंश्योरेंस वो लिए हैं और बाय चांस उनका डेथ हो जाता है, तो जो भी पेमेंट होगा इंश्योरेंस कंपनी से किसको होगा, उसकी नॉमिनी को, लाइक उसकी मम्मी, उसकी मदर फादर को, पेरेंट्स को, या फिर उनकी वाइफ को, या फिर उनके बच्चे को, विथ देयर रिलेशन, लाइक दे आर रिलेटेबल, दे कैन शो देयर रिलेशन और द नॉमिनी, दे कैन गेट द पेमेंट। अगर वो बोलेगा मेरे बगल में नेवर में एक जन है उनके लिए मैं इंश्योरेंस करके रखता हूं, अगर वो मर जाएगा तो हम उसके से पैसा लेंगे, ये कर सकते हैं क्या? नहीं हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो भी डायरेक्ट लॉसेस हैं या फिर बेनिफिट्स हैं ड्यू टू इंश्योरेंस, वो पर्टिकुलर इंडिविजुअल को ही रेफर करना चाहिए, मतलब उसी इंश्योर्ड इंसान को ही वो इंटरेस्ट होना चाहिए कि ये जो वो ले रहे हैं पॉलिसी वो उसको बेनिफिट करे या फिर उन्हीं का लॉसेस के कारण वो ही अफेक्टेड हो। यहाँ पे अगर हम कोई थर्ड पार्टी के लिए कर रहे हैं जो कि मेरे से रिलेशन रिलेटेबल है नहीं, वहां पे हम नहीं कर सकते। तो यहाँ पे आप एक सोच सकते हैं कि अगर कोई थर्ड पार्टी फॉर एग्जाम्पल हम अपनी मम्मी पापा अपनी पेरेंट्स के लिए कर सकते हैं कि नहीं, यस कर सकते हैं, सन डॉटर दे कैन डू फॉर देयर पेरेंट्स, सन डॉटर दे कैन डू देयर फॉर देयर पेरेंट इन लॉ, पेरेंट्स कैन डू फॉर देयर सन एंड मतलब डॉटर, और इस तरह का कर सकते हैं। लेकिन हस्बैंड अपनी वाइफ के लिए, वाइफ अपने हस्बैंड के लिए, इस तरह का हो सकता है। लेकिन हम यहाँ पे किसी थर्ड पार्टी, जैसे कि कोई राह चलते कोई जा रहा है, कोई नेबर हो या फिर कोई भी जो कि हमसे डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, हम लोग उनका नहीं कर सकते और उनका बेनिफिट नहीं ले सकते, वहां पे इंश्योरेबल इंटरेस्ट आता है। क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी तभी आपको लॉसेस के लिए पेबल करता है जहां पे आपका खुद का लॉसेस हो रहा है और हम आपके लॉसेस के लिए आप इफेक्टेड हो रहे हो, तो वहां पे हम पेमेंट करेंगे तो आपको मिलेगा, आप बेनिफिट बेनिफिट पाओगे, तो वहां पे इंश्योरेबल इंटरेस्ट कम। तो उसका प्रॉपर्टी का ओनर वही होना चाहिए, उसका अपना लाइफ होना चाहिए और वहां वो ही इज द ओनरशिप ऑफ द जो भी लॉसेस हुआ, तो वहां पे इंश्योरेबल इंटरेस्ट आता है। नेक्स्ट गो टू इंडेमनिटी। यहाँ पे आपका जैसे कि कोई भी सिचुएशन हुआ, आपका फाइनेंशियल लॉसेस हो रहे हैं, फॉर एग्जांपल मेरा एक फैक्ट्री है, क्लॉथेस का फैक्ट्री है, एंड मैं वहां पे इट वाज वर्किंग वेरी गुड, इट इज रनिंग वेरी गुड, माय वर्कमेंस आर डूइंग वेरी फाइन एंड एवरीथिंग इज वेल एंड गुड, एवरीथिंग इज फाइन एंड इट इज मतलब इसका वैल्यू है आज के मार्केट में 1 करोड़।
And due to some short circuit or due to some like some perils, like the short circuit or lightning or any of the flood or any earthquake or any of the fire, anything, कोई भी रिस्क के कारण, कोई भी हजार्ड के कारण अगर मेरा लॉस हुआ, वहां पे मैं क्या कर सकती हूँ? वहां पे मैं इंश्योरेंस करके रखी हूँ, मैंने क्लेम लॉस किया और इंश्योरेंस कंपनी आपको 1 करोड़ से जितना जाओ मिलना चाहिए दे दिया. टोटल लॉस हुआ, टोटल लॉस पेमेंट किया, हाफ पार्शियली लॉस हुआ विद रेशियो कैलकुलेशन, वो पे किया. तो वहां पे क्या होता है, फाइनेंशियल कंपनसेशन आपको मिल जाता है इंश्योरेंस कंपनी से, ताकि आप जो थे कि आपका नेटवर्थ अगर 1 करोड़ था, आप फिर से वो 1 करोड़ के नेटवर्थ में आ गए, तो आपका इन द एंड यू यू हैव नो लॉस. लाइक अगर लॉस हुआ था, इंश्योरेंस इंश्योरेंस कंपनी ने आपको पेमेंट कर दिया, तो लॉस फुलफिल हो गया, तो देयर इज नो लॉस. तो यहाँ पे इंडेमनिटी जो होता है, आपका लॉस को वो कंपेंसेट करता है, ताकि आप वो जो जहां से शुरू किए थे और जहां पे आपका लॉस हुआ वहां पे आपको पहुंचा दे सकता है. अब जहां पे वहां पे पहुंच जाने के बाद, देन योर बिजनेस और योर लाइफ कैन गो स्मूथ अगेन. सो वहां पे आपको ये फाइनेंशियल सफिशियंट करवाता है, ताकि आपको वो कंपेंसेशन दे पाएगा, वहां पे आपको वो पुराने पोजीशन में आके आप फिर से अपना काम नॉर्मली जैसे चलता था वैसे कर सकते हो. वो कुछ भी हो सकता है, लाइक फॉर रिपेयर और पैसा पूरा फूला देना, या फिर आपका पूरा अगर गाड़ी लॉसेस हो रहा है नया गाड़ी देना, या फिर मनी ट्रांसफर हुआ, कुछ भी, कुछ तरह का आपका जो भी लॉसेस को वो फुलफिल कर पा रहे हैं, देन दे आर कॉम्पेंसेटिंग यू विद द इंश्योरेंस. तो यहाँ पे इंडेमनिटी वहां पे कॉम्पेंसेट करता है. देन नेक्स्ट कम टू सबरोगेशन. सबरोगेशन आपका ये है कि आप जब कोई भी लॉसेस होता है, फॉर एग्जाम्पल आपका एक व्हीकल है, टू व्हीलर है, और वहां पे आपका जो भी अगर आपका बाय मिस्टेकली आपका एक्सीडेंट हो रहा है और वहां पे आपका लॉसेस हो रहा है, तो वहां पे वो जो भी लॉसेस हो रहा है उसको आपको इंश्योरेंस कंपनी सब दे ही देता है. तो वहां पे जब वो चीज को जब जब मिलता है, मतलब वहां पे जब आपको पैसा मिल जाता है, तो आप वहां से फिर से शुरू कर सकते हो. लेकिन वहां पे जो क्लेम प्रोसेस होते हैं या फिर जो प्रोसेस फिलअप रहते हैं, तो वहां पे भी कस्टमर का इन्वॉल्वमेंट जरूरी होता है, क्योंकि वो ऐसा नहीं कि वो मेरा अभी गाड़ी एक्सीडेंट हो रहा है, मैं पूरा गाड़ी को टोटल लॉस के लिए ये कर दूं. तो वहां पे क्या होना, कस्टमर इज हैजंट ट्राइड टू सेव हिज एसेट. तो वहां पे अगर जब क्लेम फाइल होता है, तो सर्वर जाके चेक करता है, तो वहां पे आपको ये वो देखता है कि कस्टमर कितना वो ट्राई किया उसका अपना चीजों को बचाने के लिए. फॉर एग्जाम्पल आपके घर में फायर लगा, तो आप ऐसा नहीं कि मैंने तो इंश्योरेंस किया है, 1 करोड़ का प्रॉपर्टी है, तो मेरा वो जलने दो, वो तो पैसा मिल ही जाएगा मुझे, क्योंकि मेरा सारे डॉक्यूमेंट्स ठीक है. तो पर एट द टाइम ऑफ द पॉइंट वहां पे ये सब जरूरी क्यों होता है, क्योंकि आपका अगर कार लॉसेस हो रहा है या फिर चोरी हो रहा है, एक्सीडेंट हो रहा है या फिर जल रहा है, तो आप पुलिस को क्यों इन्फॉर्म किए नहीं, कितना टाइम को ये चीज हुआ, कितना टाइम को आग लगी, क्यों लगी, और उस टाइम पे कौन कौन थे, और आपका जब लगी आपको पता चला उसके बाद आपने फायर ब्रिगेड को इन्फॉर्म किया कि नहीं. अगर आपके घर में फायर एक्सटिंग्विशर है, आपने फायर पेरिल्स को रखने के लिए, आपको मतलब कमाने के लिए कुछ घर रखे हुए फायर एक्सटिंग्विशर आपने यूज किया कि नहीं, पानी डाला कि नहीं, आपने कितना मतलब मेहनत किया ताकि आपकी फायर कम हो सके, तो ये सब चीजों को कंपनी देखता है. तो उसके जो सर्वर आता है विथ दे आर, यू कैन से दे आर ए काइंड ऑफ डिटेक्टिव, दे विल आस्क क्वेश्चन, दे विल सर्वे इट विथ देयर एक्सपर्टीज. वो उस चीजों में वो लोग देखेंगे, और वहां पे वो लोग देख के मतलब इमेजिनेशन नहीं, अनुमान लगाएंगे कि ये चीज हो हुई थी और इस चीजों के कारण इतना चीजों का नुकसान हो गया, और उनका रिपोर्ट के हिसाब से इंश्योरेंस कंपनी आपको पे करता है. और वहां पे अगर आपको देखा जाएगा कि हाँ द कस्टमर इज नॉट एट ऑल ट्राइड, हैज नॉट ट्राइड, और जगह ट्राई नहीं किया है, तो देयर शुड बी सर्टेन रीजन, लाइक कस्टमर इज समवेयर एंड द प्लेस इज समवेयर एंड ही हैजंट हैव सम आइडिया दैट इट हैपेंड. तो वहां पे आपको वो मतलब वो फ्लेक्सिबिलिटी रह सकता है. लेकिन अगर आप जानबूझ के अपने चीजों को ज्यादा नुकसान करवा रहे हो जस्ट बिकॉज यू हैव ए इंसिडेंट पेपर, तो यहाँ पे वो सबरोगेशन आ जाता है. द कंपनी विल ट्राई ए ट्रस्ट ट्रस्ट फ्रॉम यू कि आप जो कर रहे हो अपने नुकसान को कम करने के लिए, आपने लॉस को नुकसान करने के लिए कुछ ट्राई किया है. तो ये
इंश्योरेंस में भी मतलब ये बहुत ज्यादा मतलब हेल्पफुल होता है, मतलब ये बहुत बड़ा चीज है। लेकिन यहाँ पे दो चीज हो सकता है, जैसे कि हमने बोला कि फायर एंड एसेट का लॉसेस टाइम पे हम कितना कोशिश किए, तो यहाँ पे एसेट एंड फायर एंड प्रॉपर्टी अगर नुकसान हो रहा है तो कस्टमर अपने चीज को बचाने के लिए ट्राई कर सकता है। लेकिन जब लाइफ चला जाता है किसी इंसान का, वहां पे सबरोगेशन काम नहीं आता है, क्योंकि हम लोग उसको फाइनेंशियल लॉसेस पे कर सकते हैं, लेकिन दैट पर्सन विल लूज, वी कैन नॉट ब्रिंग दैट बैक। सो वहां पे सबरोगेशन काम नहीं करता है। यहाँ पे बस जनरल इंश्योरेंस, जहाँ पे नॉन लाइफ इंश्योरेंस होता है, हेल्थ इंश्योरेंस हो गया, जो भी हो गया, तो उस चीज के लिए कस्टमर कितना अपने लिए मेहनत करता है वो चीज देखा जाता है। तो नेक्स्ट विल कंट्रीब्यूशन। तो मेरा कंट्रीब्यूशन यहाँ पे फ्रॉम द नेम ओनली यू कैन से दैट इट इज शेयरिंग। एंड आप अगर कोई भी, फॉर एग्जाम्पल, मेरा एक प्रॉपर्टी है और उसको मैंने प्रॉपर्टी नहीं, अभी हेल्थ लेते हैं, मैंने अपना हेल्थ के लिए एक ठो मतलब पॉलिसी लिया है फॉर्म सम ए कंपनी। एंड सेम चीज मतलब 2 लाख का मैंने लिया है ए कंपनी से, फिर मैंने सोचा कि इसका मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, या फिर अच्छा है और मेरे मन कर रहा है, मेरे पास बहुत पैसे हैं, या फिर कोई भी रीजन हो सकता है। तो उस जगह मैं सोची चलो बी कंपनी से भी मैं ले लेती हूँ। बी कंपनी से भी मैंने 3 लाख का, या फिर 2 लाख का, या फिर जो भी लाख मतलब जितना भी उसको मन करे, उस हिसाब से मैंने अपने लिए हेल्थ इंश्योरेंस बाय करके रख लिया, पॉलिसी बना लिया। एंड द टाइम ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन, लाइक जब मेरा एक्चुअल में नीड हो रहा है, तो उस जगह पे हम कैसे मतलब हम उसको किस हिसाब से मतलब हम कैसे किस हिसाब से कर सकते हैं, मतलब हम क्लेम कैसे कर सकते हैं। कस्टमर मैं हूँ, मैंने 2 कंपनी ए से लिया है, बी से लिया है, अभी मैं हॉस्पिटलाइज हूँ, तो मैंने जब इंटीमेट किया ए कंपनी को, ए कंपनी विल पे, चलो मेरे 2 लाख खर्चा हुआ, ए कंपनी मुझे 2 लाख का कवरेज मैंने लिया था, तो उसने मुझे 2 लाख पेमेंट कर दिया। ऑन टॉप ऑफ दैट, अगर मैं फिर देखी कि मेरे बी कंपनी में भी मेरे 2 लाख का है, तो मैंने फिर दो उसमें क्लेम किया, तो फिर वहां से 2 लाख का मिल जाएगा। नो, हम दो जगह कम करके सेमान समान प्रॉपर्टी, समान इश्यू, समान कंडीशन के लिए हम दो जगह से इंश्योरेंस का प्रॉफिट ले ही नहीं ले सकते। यहाँ पे क्या होता है, या फिर हम इंटीमेट करें, या फिर दोनों कंपनी अपने आपस के कंडीशंस एंड आपस के रेशियो के हिसाब से डिवाइड कर लेंगे कि हम आपको 1 लाख भरेंगे, या फिर हम आपको 1 लाख भरेंगे, या फिर वो तुम इतना भरो और हम आपको उसी हिसाब से उसका पेमेंट बैकएंड में आपके साथ कंट्रीब्यूट कर लेंगे, या फिर तुम इस बार भरो, नेक्स्ट टाइम पे हम भरेंगे। तो दिस ऑल द म्यूचुअल एग्रीमेंट बिटवीन द बोथ ए एंड बी कंपनी। कस्टमर विल बी बेनिफिटेड फ्रॉम ओनली वन और टू, लाइक इन शेयरिंग बेसिस। तो दोनों कंपनी, यहाँ पे आपका कोई भी लॉसेस हुआ तो वहां पे आपका वो अपने शेयरिंग के हिसाब से वो दोनों कंट्रीब्यूट करके आपको पेमेंट करेंगे। तो यहाँ पे ये कंडीशन हो सकते हैं, लेकिन कस्टमर कैन नॉट डिमांड फॉर द सेम लॉस, तो यहाँ पे मुझे मिले 2 लाख, वहां से भी मुझे 2 लाख, ऐसा नहीं होता है। अगर उसका 2 लाख खर्चा हुआ है, दोनों शेयर करके करेंगे, या फिर एक करेगा और दोनों बाद में उसको सेटलमेंट करेंगे, या फिर आज ये किया नेक्स्ट वो करेगा। तो ये डिपेंड्स ऑन टू कंपनी टू कंपनी। तो यहाँ पे जो भी है वो कस्टमर को मिलेगा अपना जो एक्चुअल लॉसेस हुआ है, बट विद द कंट्रीब्यूशन ऑफ टू, इफ द कस्टमर हैज डन टू पॉलिसीज इन टू कंपनी। ठीक है, नेक्स्ट कम्स टू प्रॉक्सिमेट कॉज। प्रॉक्सिमेट कॉज, इफ यू विल गूगल इट, द प्रॉक्सिमेट मीनिंग इज द नियरेस्ट क्लॉक। तो हम लोग का अभी अगर फॉर एग्जाम्पल बारिश का मौसम है, एंड अभी हम लोग का कुछ टाइम पहले अम्फान गया, तो बिकॉज ऑफ दैट विंड स्पीड एंड द रेन स्पीड एंड एवरीथिंग हैज इंक्रीज्ड द कोस्टल एरिया। तो कोस्टल एरिया में अगर जहाँ पे ज्यादा इफेक्टेड एरिया है, वहां पे किसी का घर है, और वहां पे बिकॉज ऑफ दैट अम्फान, वहां पे वो विंड के कारण उसका घर का छत उड़ गए, उसका प्लिंथ हिल गए, या फिर उसका गेट एंड कुछ मैक्सिमम चीजें नुकसान हुआ। एंड उस जगह पे वहां पे और कुछ अलग प्रॉब्लम्स हो भी सकती हैं, लाइक उसका पहले से घर पुराना हो गया है, या फिर लाइटनिंग हुई है, या फिर कुछ अलग भी कॉजेस हो सकते हैं। तो जहाँ पे जब हम लोग ने पॉलिसी बनाए हैं उनके लिए कि आपका ये कंडीशन के बाद हम लोग आपको पेमेंट करेंगे, आप जब हाउसिंग का इंश्योरेंस लिए हो, तो वहां पे हम लोग देखेंगे कि हमारे जो क्लॉजेस हैं और जो जो रीजन के कारण हम पेमेंट करेंगे बोले हैं,
उसमें से द बेस्ट एंड द वेरी सुइटेबल कॉज कौन सा है, तो नियरेस्ट क्लॉज कौन सा है, लाइक अगर विंड, अगर विंड स्पीड के कारण ऐसा हुआ है, या फिर बारिश के कारण ऐसा हुआ है, या फिर अर्थक्वेक के कारण ऐसा हुआ है, देन वी विल रिटेन दैट ड्यू टू अर्थक्वेक द हाउस हैज बीन डिस्ट्रॉयड, सो विद दैट क्लॉज वी आर गोइंग टू पे यू इफ द मनी इज टेकन फ्रॉम यू फॉर दैट क्लॉज ओनली. तो वहां पे प्रॉक्सिमेट कॉज होता है. तो आपका जो भी नियरेस्ट रीजन हो, जो भी नियरेस्ट रीजन हुआ और जो भी द एक्चुअल रीजन होता है, तो उसको वो सर्वेयर फाइंड करता है कि इस रीजन के कारण वहां पे आपका लॉसेस हुए हैं, एंड दैट लॉसेस इज मेंशन इन योर बॉन्ड पेपर, और उसके लिए आपने प्रीमियम पेमेंट किया है, तो वहां पे आपका इंश्योरेंस इज पेबल. ठीक है. एंड बिफोर स्टार्टिंग दैट आवर लाइक इंश्योरेंस, उसका टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस, आई वॉन्ट टू से लाइक जो भी ये जो बेसिक प्रिंसिपल हम लोग ने देखा इंश्योरेंस में, तो यहाँ पे आपका और कुछ चीजें भी मैटर करते हैं. फॉर एग्जाम्पल डिडक्टेबल, कुछ कुछ लोग अपना प्रीमियम जैसे कि हाई होते हैं. फॉर एग्जाम्पल आई हैव ए 1 करोड़ ऑफ फैक्ट्री, तो मैं उसका प्रीमियम कम करना चाहता हूँ, लेकिन उस 1 करोड़ फैक्ट्री के लिए अगर मुझे 15,000 आ रहे हैं प्रीमियम, तो वहां पे मुझे उससे भी कम करना चाहती हूँ, तो वहां पे मैं क्या करूंगी, वॉलंटरली मैं बोलूंगी कि मेरा अगर कोई भी लॉस हुआ वहां पे 15 लाख या फिर 10 लाख, मैं वॉलंटरली कुछ भी लॉसेस हो रहे हैं मैं इससे नहीं मांगूंगी, इतना खर्चा होने तक का, तो वहां पे मेरा प्रीमियम घट जाता है. 15 लाख का 10 लाख, 15,000 वाला जो प्रीमियम आता होगा तो बस 10,000 हो जाएगा, क्योंकि कस्टमर इज एग्रीड, वो बोल रहा है मेरा 1 लाख का इंश्योरेंस में कर रहा हूँ, 1 करोड़ का इंश्योरेंस में कर रहा हूँ, वहां से अगर मैं 10 लाख का इंश्योरेंस, अगर मेरा नुकसान हो रहा है, अगर कभी भी कुछ भी हुआ तो उसको मैं खुद देख सकता हूँ, तो वहां पे प्रीमियम आपका कम हो जाता है. लेकिन विच इज नॉट ऑल द टाइम एडवाइसेबल, बट अगर कोई कर रहे हैं तो इट इज गुड, इट इज गुड, इट्स डिपेंड्स ऑन कस्टमर टू कस्टमर. तो सेम चीज जैसे कि गाड़ियों में भी होता है, कार हुआ, टू व्हीलर हुआ, अगर आपका नुकसान हो रहा है, फॉर एग्जाम्पल कार का नुकसान हुआ, वो उसने बोला है कि अप टू 5,000 या फिर अप टू 10,000, अप टू 20,000, अगर मेरा कुछ भी नुकसान हो रहा है मेरा गाड़ी का कभी भी ड्यू टू एक्सीडेंट और ड्यू टू एनी अनसर्टेनिटी, सो मैं उसका इंश्योरेंस कंपनी से मैं पेमेंट नहीं मांगूंगा. अगर ही इज एग्रीड फॉर दैट वॉलंटरली एक्सेस मतलब जो डिडक्शन जो भी पैसा उसको मतलब पहले वो एग्री कर रहा है कि मतलब मैं इतना पैसा नुकसान होने तक का मैं अगर उसको नहीं मांगूंगा, देन द इंश्योरेंस कंपनी एग्रीड टू रिड्यूस द प्रीमियम लाइक कंपेरेटिवली फॉर दैट मच वॉलंटरी एक्सेस एंड टू कवर द होल लॉस. लाइक अगर कार का 5 लाख है, 5 लाख में अगर वो 30,000 तक वो वॉलंटरी एक्सेस लिया है, तो 30,000 नुकसान तक के लिए वो कुछ नहीं करेंगे, उसके बाद का जो होगा उसी हिसाब से सेटलमेंट होंगे विद द प्रीमियम. प्रीमियम विल बी टेकन, लेकिन उसमें थोड़ी सी ऊपर नीचे होता है, डिपेंड्स ऑन वो वॉलंटरी एक्सेस ले रहे हैं. तो ये हो गया आपका बेसिस ऑफ पूरा इंश्योरेंस का. तो अभी इंश्योरेंस के ऊपर हमने बहुत सारे एग्जांपल्स के साथ हम लोग ने बात की, लाइक ऑन व्हिच बेसिस, ऑन व्हिच कंडीशंस दिस टाइप ऑफ प्रिंसिपल विल वर्क, और ये सब वर्ड्स कितना इंपॉर्टेंट है. तो ये सब वर्ड्स तभी हम लोग इंपॉर्टेंट है जब हम लोग देखेंगे कि इंश्योरेंस जो है उसमें कितना डिविजन है. नो डाउट उसमें दो ही डिवीजन है, जो कि एक लाइफ है और एक तो नॉन लाइफ है. लाइफ आप लोग उसी से ही समझ सकते हो कि लाइफ के कुछ भी डेंजर आ रहा है, लाइफ के ऊपर कुछ भी हैम्पर हो रहा है, कुछ भी रिस्क लाइफ के ऊपर हो रहा है, वो लाइफ इंश्योरेंस. और अपार्ट फ्रॉम लाइफ, मेरे लाइफ के अलावा जो भी मेरे साथ एसोसिएट है, स्टार्टिंग फ्रॉम माई एसेट, कंप्यूटर, मोबाइल, होम, ड्रेसेस, क्लॉथेस, माई बिल्डिंग, माई फैक्ट्री, माई कार, माई स्कूटर, एनीथिंग जो भी हुआ, और माई हेल्थ जो भी हुआ, लाइफ के पार्ट जो सारे चीज हुए, जो भी नहीं बने हैं आज तक, नया कंडीशन नहीं आए हैं, जो भी हुए वो सारा कुछ नॉन लाइफ इंश्योरेंस में कवर होता है. तो इट्स ओनली टू टाइप्स, लाइफ एंड नॉन लाइफ. नॉन लाइफ को जनरली हम लोग जनरल इंश्योरेंस बोलते हैं, क्योंकि इन जनरल इट कवर्स एवरीथिंग एक्सेप्ट लाइफ. सो फर्स्ट वी विल टॉक अबाउट लाइफ. या लाइफ इंश्योरेंस. सो यहाँ पे
from that picture you can say like there is a family, happy family, and they are like the father is earning, the mother is a good housewife, and we cannot say housewife, she is a homemaker, and she is taking care of the home, and the father is taking care of the other expenses to run his home. And in that, due to said uncertainty, the father died, and they have the only one income source who is no more, then how the family will run? तो वहां पे क्या हो जाता है, अगर उन्होंने लाइफ इंश्योरेंस लिया है, अनकंडीशनल डेथ हुआ है, और वो लोग इंश्योरेंस कंपनी को सर्टन प्रीमियम अमाउंट दिए हैं, डिपेंड्स ऑन व्हिच क्लॉजेस दे वांटेड, व्हिच वी विल टॉक इन लेटर सेशंस. सो वहां पे उसने अगर लाइफ इंश्योरेंस लिया है तो वो फाइनेंशियल अरेंजमेंट और कंपनसेशन कंपनी विल सी फॉर द फैमिली, बट दे कैन नॉट ब्रिंग बैक द फादर. They can bring, they can help the financial losses according to the premium he has filled. Like, agar main, agar for example, mere ghar mein main kaam karti hu and I am earning 1 lakh every month. And right now my to my age and to maximum I can live up to 60 years. So, yahan pe abhi ke age se main 60 years tak premium pay kar rahi hu, ya fir certain amount 10 saal ke liye premium set kar main fill kar rahi hu. जो भी कंडीशन के हिसाब से अप टू सम सर्टेन कवरेज, लाइक फॉर 1 करोड़ अगर मेरा कुछ हो रहा है तो मेरा फैमिली को 1 करोड़ मिले, उस हिसाब से मैंने कुछ प्रीमियम मैंने डाला है और उस हिसाब से मेरे को कुछ हो, मुझे कुछ हो जा रहा है, तो वहां पे आपका लाइफ इंश्योरेंस कंपनी आपका वो अनकंडीशनल डेथ को फुलफिल करता है, फाइनेंशियल अरेंजमेंट करके कंपनसेट करता है आपके डिपेंडेंट लोगों को, आपके बच्चों को और आपकी वाइफ को जो कि नॉमिनी हो सकते हैं, तो वहां पे आपका फाइनेंशियल सिक्योरिटी हो जाता है. So this is all about life insurance. They stable your financial losses with some amount of money for that, जो कि आपने प्रीमियम भरा था आपके नॉमिनी लोग के लिए. तो it's also a security. Like आपके साथ वो नहीं रह सकते, लेकिन आपका जो नॉर्मल लाइफ के लिए जो चाहिए, जो कि मेन फाइनेंशियल सिक्योरिटी चाहिए, वो आपको फुलफिल कर सकते हैं. तो ये हुआ लाइफ इंश्योरेंस. तो यहाँ पे लाइफ इंश्योरेंस के अंदर भी देर आर मेनी वेराइटीज, लाइक वेरियस टाइप्स, लाइक प्योर लाइफ इंश्योरेंस हो सकता है या फिर हम लोग कस्टमाइज इन्वेस्टमेंट पॉलिसी हो सकता है. तो वहाँ पे लाइफ इंश्योरेंस में प्योर मतलब मैंने फॉर एग्जांपल इन दैट पिक्चर यू कैन से द टर्म प्लान्स, इन द प्योर इंश्योरेंस इट कम्स द टर्म प्लान्स. सो देयर व्हाट इट हैपेंस, लाइक आपने इंश्योरेंस लिया, यहाँ पे लाइफ के ऊपर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हम लोग सब भूल जाते हैं कितना एसेट है, क्या है, कुछ नहीं. यहाँ पे हम लोग ओनली टॉक अबाउट, वी विल टॉक अबाउट लाइफ. सो फॉर एग्जांपल, लेट द एग्जांपल, वन पर्सन इज अर्निंग 50 एवरी मंथ एंड नाउ ही इज 30 इयर्स ओल्ड एंड ही इज पेइंग दिस मनी लाइक टू द इंश्योरेंस कंपनी फॉर ए प्रीमियम, लाइक एवरी ईयर ही इज पेइंग अकॉर्डिंग टू हिज एज लाइक सम 9,000 एवरी ईयर. Like he is paying for a sum insured of 50 lakhs or 1 crore, anything you can take. So, यहाँ पे क्या होगा, जहाँ पे properly proper life insurance का term plans होते हैं, वहाँ पे क्या होता है, वो plan का benefit तभी मिलेगा when the person will die. The person will die, then only the company will pay you the money. हम लोग को normally हम लोग के जो society है, यहाँ पे लोग डरते हैं लाइफ के ऊपर कि हमारे मरने के बाद किसको क्या मिलने से हमको क्या जाता है, या फिर हमारा हमको पता नहीं हम कौन इतना जल्दी मर जाएगा, हमको कुछ पता नहीं है. लेकिन द पॉइंट, अगर सच में इस तरह का अनसर्टेनिटी अनफेवरेबल इंसिडेंट हो जाता है तो ऑन दैट टाइम इफ वी डोंट हैव आवर ओन फाइनेंशियल सिक्योरिटी तो घर को कौन संभालेगा. तो यहाँ पे अगर उसने टर्म प्लान लिया हुआ है एंड सर्टन प्रीमियम उसने लिया हुआ है तो वहां पे उसका डेथ के बाद जो भी सम अमाउंट है फुल द नॉमिनी विल गेट. यहाँ पे उसको सर्टन टर्म्स अप टू सम पीरियड उसको पेमेंट करना होता है और टर्म प्लान में, और उसके बाद उसका अगर डेथ हो गई, फॉर एग्जाम्पल मुझे 60 ईयर्स के अंदर अगर अनसर्टनिटी के कारण डेथ हो रही है, मैंने 20 साल मैंने पेमेंट किया है और वहां पे 60 ईयर के अंदर अगर मुझे मेरा डेथ हुई तो वो मिलेगा. अगर 60 के बाद मैं जी गई
अगर मैंने लॉन्ग लाइफ हुआ, मैंने 60 के बाद हुआ और मैंने टर्म प्लान लिया है, तो वहां पे पेमेंट नहीं होते, वहां पे आपका सारा पैसा चला जाता है। ये होता है प्योर इंश्योरेंस ऑफ लाइफ इंश्योरेंस, जो कि टर्म प्लान बोला जाता है। योर विद दैट आई वॉन्ट टू से ऑल्सो, लाइक आई बिलोंग टू द मार्केट एंड मेनी पीपल लाइक दे आर सेइंग लाइक व्हाई वी नीड टू टर्म प्लान, बिकॉज देयर इज नो रिटर्न, देयर इज नो रिटर्न एंड वी हैव टू पे द कंपनी एंड इन केस वी आर नॉट डाइंग एंड व्हाई द मनी आई विल लूज, आई लूज टू कंपनी देन व्हाई व्हाट विल हैपन टू मी एंड माई मनी विल गो। सो वहां पे definitely these questions will come, because hum log itna muskil se wo paisa kamate hain, like in 30 days, like every month we are like working or whatever the thing challenges we are facing, jo bhi karte hain, jab hum log paisa kahin pe invest karte hain to hum log ko sochna hota hai, bina soche to hum log kahin pe paisa lagate nahi hai। To yahan pe jab bhi hum log term plans lete hain to yahan pe return nahi aayega agar aapka wo time limit ke andar agar death nahi ho raha hai, lekin अगर हो गया और आपका फाइनेंशियल सिक्योरिटी स्ट्रांग नहीं है, फाइनेंस बैंक बैलेंस कुछ नहीं है, आपके फैमिली है, तो अगर हुआ ये लिए हो तो आपके घर में अगर आपने 50 लाख का लिया है या फिर 1 करोड़ का लिया है, अगर आपको 1 करोड़ आपका नॉमिनी को मिल गया, डेफिनेटली आप नहीं होंगे पर दे कैन अगेन बिल्ड बैक देयर लाइफ। तो यहाँ पे टर्म प्लान्स वहाँ पे होते हैं, यहाँ पे सर्टन टाइम तक आपको पेमेंट करने होते हैं और सर्टन लिमिट तक आपका डेथ अगर नहीं हुआ तो आपको वो पैसा सब जाते हैं, चला जाता है, लेकिन उसके अंदर हुआ तो सारा पैसा आपके नॉमिनीज को मिलते हैं। आजकल इसी चीज को बहुत सारे मॉडिफाई कर करके, जो मैं बोली सेकंड वाला जो कि ये प्योर हुआ, वहां पे कस्टमाइज हो जाते हैं। तो वहां पे आपका इन्वेस्टमेंट बोल सकते हो उसको, कस्टमाइज प्रोडक्ट बोल सकते हो, या फिर उसमें डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स आते हैं। तो वहां पे हम जैसे कि बोलेंगे पहला वाला जैसे हम लिखे हैं कि होल लाइफ प्लान्स, यहाँ पे होल लाइफ लाइक थ्रू आउट योर लाइफ टिल यू डाई यू हैव टू पे। वंस यू आर पेइंग, वंस यू डाई, आफ्टर यू आर पेइंग, वंस यू डाई, द मनी यू विल गेट अगेन, योर नॉमिनीज विल गेट द मनी। तो ये होल लाइफ प्लान होता है। होल लाइफ प्लान के अंदर भी बहुत सारे आजकल बहुत सारे कस्टमाइज प्रोडक्ट निकल चुके हैं, लाइक हम इतना टर्म तक पे करेंगे और उसके बाद हमारा डेथ हुआ तो पेमेंट मिलेगा, नहीं तो कभी कभी होता है कि आपका पूरा लाइफ हम पेमेंट करेंगे, जब हम डेथ हो जाएगा तब हम मिलेगा। तो इट डिपेंड्स करता है, प्रीमियम जो हम बात करते हैं डिपेंड्स ऑन एज और डिपेंड्स ऑन योर ऑक्यूपेशन और डिपेंड्स ऑन द रिस्क फैक्टर एसोसिएटेड टू यू, उस हिसाब से कैलकुलेट होकर पहले से शुरू होता है। ये ऐसा नहीं कि आज मैंने पेमेंट किया एंड द वेरी नेक्स्ट मंथ और नेक्स्ट ईयर इफ आई एम मतलब विद इन After taking the like bond paper within week, if मेरा कुछ हो रहा है और policy शुरू नहीं हुआ है तो वहाँ पे आपको payment नहीं होते हैं। तो वहाँ पे the conditions are there, the varies, लेकिन the point ये होता है कि अगर आप payment कर रहे हो तो वहाँ पे आपका किस हिसाब से देना चाहते हो। तो there is various type of plans, like मैं 1 साल तक payment करूँगा या फिर मैं 10 साल तक payment करूँगा या फिर मैं 20 years तक payment करूँगा। तो depends on the tenure, मतलब जो time period आपका increase हो जाएंगे उस हिसाब से आपका प्रीमियम कम ज्यादा होते रहते हैं। एंड अप टू सर्टेन टाइम पीरियड यू हैव टू पे एवरी ईयर। ये आप ईयरली पेमेंट कर सकते हो या फिर क्वार्टरली कर सकते हो, नहीं तो एवरी मंथ कर सकते हो या फिर हाफली कर सकते हो, मतलब जिस हिसाब से कस्टमर चाहते हैं तो आप कर सकते हो। तो होल लाइफ प्लान में ये होता है, वंस यू डाई यू विल गेट द मनी। इट्स ऑल्सो सेम टाइम ऑफ टर्म प्लान, बट टर्म प्लान में आपको रिटर्न नहीं आते हैं, पर होल लाइफ में आपको रिटर्न आते हैं, उसमें भी कंडीशंस हैं। देन आपका आए यूनिट लिंक इंश्योरेंस। तो लाइफ इंश्योरेंस को हम लोग और एक हिसाब से एश्योरेंस भी बोल सकते हैं। यहाँ पे आपका कंपनी एश्योर करता है कि आप हमारे ऊपर भरोसा कर रहे हो, तो द रिस्क योर रिस्क इज यू आर ट्रांसफरिंग टू अस, देन वी आर गोइंग टू टेक केयर ऑफ इट। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे अगर हस्बैंड वाइफ, फॉर एग्जाम्पल हस्बैंड वाइफ दोनों ज्वाइंटली लिए हैं लाइफ इंश्योरेंस, तो इनकेस हस्बैंड इज डाइड वाइफ विल गेट द मनी, बेनिफिशियल मनी, और वाइस वर्सा द वाइफ विल डाइड हस्बैंड विल गेट द मनी। तो वहां पे आपका उसमें भी बहुत सारे कंडीशंस आते हैं, लाइक किस लेवल तक कर सकते हैं या फिर वो दोनों साथ रहते हैं कि नहीं, साथ अलग रहते हैं, तो इस हिसाब से बहुत सारा चीजें होते हैं। यूनिट लिंक में आपका पूरा पैसा वापस आते हैं, कभी कभी पार्शियली आते हैं, और द कंडीशंस
तो ये डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन एंड द पीपल हु आर टेकिंग. सो उस हिसाब से वो कैलकुलेट होता है, टेन्योर कैलकुलेट होता है, कस्टमर कस्टमाइज करता है, तो वो भी उसी हिसाब से है. आफ्टर डेथ यू विल गेट और बिफोर डेथ यू विल गेट, उस हिसाब से आपका प्लान रहता है ये चीज. लेकिन मोस्टली लाइफ इंश्योरेंस ऑल अबाउट आफ्टर डेथ यू आर गेटिंग. उस जगह पे जब ये दोनों जगह पे मैंने बोला कि हमेशा डेथ के बाद ही हमको बेनिफिट मिलेगा, तो लाइफ इंश्योरेंस ने एक स्टैग्नेंट हो गया. लाइक एवरीवेयर वंस विल डाई देन ओनली विल गेट, देन पीपल आर एंड दिस इज द ट्रूथ कि पीपल लाए मतलब दे लाइक द लाइफ बट दे अफ्रेड ऑफ डेथ बिकॉज इट इज द ब्यूटिफुल ट्रूथ कि एवरीबडी विल डाई डेफिनेटली वन डे. सो इन दैट दे आर अफ्रेड टू टेक द पॉलिसीज. Some people take, some people are not ever also, and some people they don't know how to handle this risk also. So it, there should be different reason. In outer countries, like everybody has like their insurance for their own life, their assets, their properties, everything, for their health, everything, because they are much more aware. Like they transfer their risk for everything. So but in India, like here we are, like we are still booming and still people are getting award, but yahan pe awareness ka kami hai. People still think ki hum kyun le, mera zarurat kya hai. Lekin zarurat ke hisab se uncertainty aati nahi hai. In case hum log leke rakhe hain aur kuch hua and the moment we are getting, so that time the insurance company will be a blessing for us then. So wahan pe जब ये डेथ के ऊपर ही बात होती रहती थी, तो वहां पे कंपनी ने फिर सोचा कि यहाँ पे हम लोग एक रिटायरमेंट प्लान क्यों नहीं बनाते हैं, या फिर कुछ मनी बैंक एश्योरिटी प्लान क्यों नहीं बनाते हैं, या फिर एनुअल प्लान क्यों नहीं बनाते हैं, जहाँ पे हम लोग थोड़ी सी पैसा रिटर्न भी कर सकते हैं. लाइक इंटर्न प्लान हमने जैसा बोला कि डेथ हो गया, अगर सर्टन टाइम की जिस टाइम पे 60 ईयर्स के अंदर होना चाहिए था उस हो गया तो मिलेगा, उसके बाद होगा तो पैसा गया. तो यहाँ पे फिर कस्टमाइज होने लगा प्रोडक्ट्स. लाइक दे जब इंश्योरेंस ये उन्होंने पेपर दिया है, अगर 60 ईयर्स के अंदर डेथ हुई तो आपको वो पैसा मिलेगा जिसकी जितना पैसे के लिए आपने लिया है, 1 करोड़ मिला अगर 1 करोड़ के लिए लिए हो. अगर नहीं हुई उसके बाद आपका पैसा नहीं डूबेगा, वो पैसा आपको फिर से जितना प्रीमियम आप भरे हो कुछ जितना सालों के लिए, वो पैसा पूरा आपको मिलेगा डेफिनेटली इन इंक्रीज्ड मैनर. वो कुछ इंटरेस्ट लगते हैं तो उस हिसाब से मिलेगा. तो यहाँ पे कस्टमर को थोड़ी चिंता कम होने लगी कि अगर हम पे कर रहे हैं पूरा तो जा नहीं रहा है, लेकिन अगर कुछ अनसर्टेनिटी हुआ तो वहां पे हम उसका पैसा भी मिलेगा. ऑन टॉप ऑफ दैट हम लोग उससे पैसा अगर नहीं सट अगर डेथ नहीं भी हो रहा है तो जो पैसा हम एटलीस्ट दिए हैं वो पैसे का एटलीस्ट सम इंश्योर जो भी दिए हैं वो हमको मिल जा रहा है, और थोड़ी इंक्रीज मैनर में, थोड़ी इंक्रीज इंटरेस्ट रेट के हिसाब से जो भी उस टाइम के हिसाब से होगा एग्रीगेट होगा तो उसी हिसाब से मिलेगा. सो वहां पे कस्टमर को थोड़ी रिलैक्स होने लगा. तो वहां पे भी कस्टमाइज हो सकता है इस हिसाब से कि फॉर एग्जांपल मैंने 10 इयर्स के लिए पैसा भरा फॉर 20 लाख और उस जगह पे मैंने 10 साल के भरने के बाद 20 लाख का अगर मेरे डेथ नहीं हो रही है तो मुझे 20 लाख प्लस जो भी एग्रीगेट इंटरेस्ट होगा उतना पैसा मिल जाएगा. अगेन अगर मैं जैसे मैंने बोला रिटायरमेंट प्लान, तो बहुत लोग लंबे भी जीते हैं आजकल, 60 इज द एवरेज इन इंडिया और मे बी मोर. एंड उस जगह पे क्या होता है ना, अगर इन केस इंसान लंबा जी रहा है तो वहाँ पे रिटायरमेंट के बाद आपके पास पैसा कमाने का कोई साधन रहता नहीं है, तो वहाँ पे आप जो भी रहोगे, जो भी सेविंग किए उसी में जियोगे. उस जगह पे आपका क्या होता है ना, अगर ये प्लान्स लेके रखे हो लाइक रिटायरमेंट प्लान्स, लाइक आपने कुछ टाइम तो प्रीमियम भरे हुए हो एंड तो आपको हर महीना सैलरी पाने जैसा आपको फिर से पैसा मिलने लगेंगे, जहाँ पे आपको फैमिली चलाने के लिए कोई दिक्कत नहीं होती है. अगर ये सब आप प्लान करके रखे हो लाइक दिस मच मनी आई हैव टू सेव, आई हैव टू इन्वेस्ट और आई हैव टू एंजॉय और जो भी करना है, तो ये सब चीज़ें स्टार्टिंग से शुरू इंसान को ये आपको मतलब प्लानिंग कर लेना चाहिए. क्योंकि फॉर एग्जांपल नॉर्मली हम बोलेंगे तो आजकल हम लोग जो जनरेशन है, हम लोग जब कॉलेजेस जाते थे या फिर पढ़ाई करते थे या फिर जो भी है, तो हम लोग वी टेक मनी फ्रॉम आवर पेरेंट्स. लाइक हमारा फीस भी वो देते थे, हम लोग पॉकेट मनी भी लेते थे, और अगर कोई एंटरटेन कर रहे हैं तो वहाँ पे भी हम लोग को घर से ही पैसा मिलता था. तो वी हैव नो आइडिया अबाउट दैट थिंग बिकॉज वी नो आवर ओनली द फिक्स डिपॉजिट्स आर आवर पेरेंट्स.
जब भी चाहिए मिल जाएगा. एंड वी बिलोंग टू द मिडिल क्लास फैमिली. अपर हुआ, लो हुआ, लो बीपीएल लोग हुए, या फिर हायर प्लेस लोग हुए, हाई क्लास पीपल हुए, जो भी हुए, रिस्क तो सब जगह पे है. लेकिन जब मिडिल क्लास फैमिली में हो जाता है कोई भी सिनेरियो, फॉर एग्जांपल अभी कुछ भी अनसर्टेनिटी के कारण कुछ हो जाता है, पैसा नहीं है, क्योंकि कुछ भी होने के लिए हम लोग को जम, अगर बड़ा कोई छोटा मोटा 1 लाख 2 लाख 5 लाख के अंदर हो रहा है कोई भी सिनेरियो, कुछ ना कुछ करके जेवर बेच के, मतलब नॉर्मल फैमिली सिनेरियोज हम बता रहे हैं, तो आप लोग सब कर लेते हो, मतलब अरेंज कर लेते हो मनी को. बट द मोमेंट इट इंक्रीज, लाइक कुछ फॉर एग्जाम्पल कैंसर हुआ है, द मनी इज कमिंग, द एक्सपेंसेस आर इंक्रीजिंग, लाइक यू यू हैव नो आइडिया व्हाट टू डू. सो ऑन दैट पॉइंट अगर आपका ये इंश्योरेंस चीज है तो यहाँ पे आपका वो कवर कर लेता है. तो वहां पे ये सब चीजों को इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है मिडिल क्लास फैमिली को ज्यादातर. अगर इनको ये सब चीजों को प्लानिंग शुरू से नहीं करके रख रहे हैं, देन ऑन द टाइम ऑफ नीड तो दे डोंट नो हाउ व्हाट टू डू. डू दे हैव टू सेल देयर हाउस, डू दे हैव टू सेल देयर लैंड, इफ दे हैव, तो ये बहुत बड़ी इश्यू हो जाती है उस तरह का अनसर्टेनिटी के टाइम पे. तो स्टार्टिंग से प्लानिंग जरूरी है. तो ये जो मनी बैक के बारे में हम बोले, इसमें भी बहुत सारा ऑप्शंस आते हैं, लाइक रिटायरमेंट प्लान, लाइक बिफोर आपको कुछ 10 ईयर के लिए आपने पैसा भरे हैं और आपको हर महीना कुछ सैलरी पाने जैसा पैसा मिलते रहेंगे टिल यू लीव, टिल यू लीव और टिल योर नॉमिनी लीव, तो जो भी, तो उस हिसाब से कंडीशन के हिसाब से आपका प्रीमियम्स होते हैं. इट डिपेंड्स ऑन कंडीशंस टू कंडीशन. कि ये सिंपल सी बात है कि आपको पैसा लेना है, मुझे ये सब ऐसा, मुझे इस तरह का पैसा का बेनिफिट चाहिए, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा. तो आपका जो होगा, जो इंश्योरेंस कंपनी होगी, तो आपको उस हिसाब से बेस्ट प्लान देते हैं जहाँ पे आपको समझना होता है, और वहां पे उस हिसाब से आप एग्री करके वहां पे आपका सब शुरू होता है. तो यहाँ पे मनी बैक में आपका पैसा डूबता नहीं है, अनलेस यू आर डाइंग और नॉट डाइंग और यू आर लिविंग लॉन्ग और आफ्टर यू रिटायर यू गेट योर मनी बैक. तो यहाँ पे ये लाइफ इंश्योरेंस का एक कस्टमाइज प्रोडक्ट हो जाता है. तो उसके बाद एंडोमेंट प्लान. तो एंडोमेंट प्लान में क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल आपका आपने 10 ईयर्स के लिए लिए हो पॉलिसी, आपने 10 ईयर्स के लिए पैसा भरा है और आप इसका मैच्योरिटी टाइम आता है और उसके मैच्योरिटी टाइम के पहले ही आपका डेथ हो जाती है, तो आपका जो भी डेथ बेनिफिट है वो आपका नॉमिनी को मिलेगा. अगर आपका डेथ नहीं होती है और आपका मैच्योरिटी टाइम आ जाती है, तो मैच्योरिटी के टाइम पे जो भी पैसा आपका बनता है विद इंटरेस्ट एंड एवरीथिंग, तो आपको वो इंश्योरेंस कंपनी पे करती है. कुछ विल बी अर्लियर, वो उस हिसाब से कंपनी करता है. लाइक अगर डेथ हुई तो उसके हिसाब से करेगा, अगर डेथ नहीं हुई और आपका मतलब मैच्योरिटी टाइम आ गया तो उस हिसाब से आपका पेमेंट पे करता है. तो इन ए वे योर मनी इज नॉट गोइंग एनीवेयर. ये आप एक सिक्योरिटी के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो, जहां पे आपका कोई भी अनसर्टेनिटी हो रहा है लाइफ के ऊपर लेके, तो वहां पे आपका ये हो, मतलब आपको वो कंपनसेट कर रहा है. तो यहाँ पे टोटली हमने जैसे कि बोला लाइफ इंश्योरेंस का दो टाइप्स हैं, एक प्योर और एक तो कस्टमाइज. प्योर में आपका डेथ होने वो एक टाइम तक जो पैसा दिए हो, अगर उतना टाइम के अंदर डेथ नहीं हो रहा है तो आपका पैसा गया, तो वो चीज को कस्टमाइज अगेन बहुत सारा किया जा कस्टमाइज करके बहुत सारे प्लान्स आए जहाँ पे आप अपना मनी बैक कर सकते हैं, जॉइंटली आप ले सकते हैं, या फिर होल लाइफ ले सकते हैं, या पार्शियली लाइफ ले सकते हैं, या फिर मैच्योरिटी टाइम के हिसाब से आप उसके हिसाब से पैसा आप उसमें से कुछ कुछ पार्ट सैलरी टाइप का पाने टाइप का भी कर सकते हैं. तो डिपेंड्स ऑन द कस्टमर एंड द कंपनी हाउ दे आर एग्रीइंग टू द पॉलिसी. तो ये हुआ आपका लाइफ इंश्योरेंस. And one more thing I want to say before finishing this life insurance. So in life, the risk is only associated with the life only. So regarding this, the investment we are putting for the life here, what will happen, right? Like life is there, you are enjoying, you are doing everything, everything is proper and good. But once the life is no more and that life has gone on, for them, if there are so many dependents, so for them, for this generation at least, I want कि सब पहले से सोचना शुरू करना चाहिए. ऐसा नहीं होता है कि ये नहीं होगा, ये कौन सोचता है, ये तो पैसा का बर्बादी है. ओके, एवरीथिंग इज राइट, क्योंकि सारे पॉइंट्स करेक्ट ही होते हैं, लेकिन एक पॉइंट उसमें भी आता है, अगर अनसर्टेनिटी हुआ तो क्या करेंगे. तो वहां पे वो चीज को मिनिमाइज करने के लिए छोटा छोटा अमाउंट सबको पहले से प्लान करके रखे रहना चाहिए. डिपेंड्स ऑन योर ओन कैपेबिलिटी, सो दैट एक
सर्टन पॉइंट पे आएगा तो एटलीस्ट ये नहीं होगा कि यू डोंट हैव द गिल्ट कि वहां पे मैंने कुछ कर नहीं पाया. तो ये उस तरह का चीजों के लिए. और जो इंश्योरेंस का मैंने जैसा बोला था, ये कोई प्रोडक्ट नहीं बेचता है, ये एक्शन दिखाता है जब लॉस होता है. फाइनेंशियल कंपनसेशन ओनली. ये आपको आके साथ में रह नहीं पाएगा, आपको आके कुछ कह नहीं पाएगा. और मिडिल क्लास फैमिली में जब प्रॉब्लम्स होते हैं, कोई इतने बड़े बड़े चीजें होते हैं, तो वो कंपनसेट, जैसे कि मैंने एक टर्म यूज किया था इंडेमनिटी, कि आपका वो पुराने पोजीशन में आपको फिर से लाके खड़ा कर देता है. लाइक मेरे लॉस हुआ, मैंने आप इंश्योरेंस कंपनी मुझे पैसा दिया, तो मैंने फिर से मेरे पास वो पैसा है सो दैट आई कैन रन एंड माई बिजनेस स्मूथली. तो यहाँ पे ये हर कुछ रिस्क के ऊपर ही रहता है. एंड रिस्क इज वेरी मच अनसर्टन, नो मैटर इट इज लो और हाई. एंड जब अनसर्टनिटी हो रही है, तो फॉर आवर जनरेशन इन आवर कंट्री और वट एवर एवरी इंडिविजुअल, दे नीड टू थिंक वेन दे आर स्टार्टिंग टू अर्न, सो दे शुड प्लान देयर ओन लाइक सैलरी, वेजेस और वट एवर, सो दैट सो दे हैव टू डू एवरीथिंग. लाइक इट्स नॉट एन एडवाइस, it's something like when we are seeing lots of things, like being in insurance sector, I have seen lots of incidents, like people are dying or not dying also, if there are some, they are becoming like fully matlab unka losses hone ke karan bol lo ka pura sab kuch chala ja raha hai. So on wahan pe agar ye cheez karwa ke rakhe rehte hain, so ye jagah pe wahan pe bol lo ka sab kuch fulfill ho jata hai financial terms se. So प्लीज स्टार्ट डूइंग प्लानिंग, क्योंकि आप लोग जो मतलब अभी पढ़ाई कर रहे हो एंड ऑन दैट आप आगे आगे जाके आपका कुछ मतलब फ्यूचर्स भी होंगे, बहुत सारे चीजें होंगे, सो ऑन दैट यू स्टार्ट प्लानिंग. क्योंकि इंश्योरेंस इज नॉट, यू आर जस्ट, आप इंश्योरेंस इंडस्ट्री को पाल नहीं रहे हो, वो भी आपको पाल नहीं रहा है. एंड द पॉइंट ये है कि ये बस रिस्क ट्रांसफर हो रहा है, सो इट्स अ म्यूचुअल एग्रीमेंट. सो यहाँ पे छोटा या बड़ा डिपेंड्स ऑन योर ओन कैपेबिलिटी. स्टार्ट इन्वेस्टिंग सो दैट एटलीस्ट आपको एक ये रहेगी कि मतलब हमने कुछ किया है. सो लेट्स मूव ऑन टू नॉन लाइफ. सो लाइफ, लाइफ बहुत छोटा सा ही पार्ट होता है, क्योंकि ये बस रिस्क जो भी है लाइफ के ऊपर ही एसोशिएट होता है. तो लाइफ इंश्योरेंस के बाद जो लाइफ है, जो कि नॉन लाइफ है, जनरल इंश्योरेंस जिसको हम लोग बोलते हैं, तो वो इट्स लाइक इट कवर्स एवरीथिंग आफ्टर लाइफ. नाउ बिफोर स्टार्टिंग जनरल, लेट मी टेल यू लाइक व्हाई वी कॉल दिस जनरल, बिकॉज यहाँ पे आपका कुछ भी कंडीशन पकड़ लो. क्योंकि शुरू में अगर कोई इंश्योरेंस, जनरल इंश्योरेंस को जब शुरू हुआ भी था, उस टाइम पे शायद एसेट्स एंड प्रॉपर्टीज एंड सम लाइक व्हीकल्स उतना ही करते होंगे, या फिर हेल्थ के ऊपर करते होंगे. तो उसके बाद इसमें बहुत सारी चीजें चेंजेस होने लगी, बहुत चीजें सारे आने लगी. लाइक आई हैव टू सिक्योर माय मोबाइल. आजकल मोबाइल का दाम भी बहुत ज्यादा होता है, आजकल टीवी का दाम भी बहुत ज्यादा होते हैं. अगर मैं 1 लाख का टीवी ले रही हूँ और ड्यू टू लाइटनिंग शॉर्ट सर्किट माई टीवी गॉट डैमेज, मेरा 1 लाख का टीवी गया, तो यहाँ पे आपका बहुत सारे कंडीशन आ जाते हैं. यहाँ पे आपका हर चीज, लाइक लोग बहुत सारे शौकीन भी होते हैं, लाइक पेंटिंग, बड़े बड़े मोन्यूमेंट्स, जो भी है मतलब बड़े बड़े जो भी चीजें हैं वहां पे आपका उसको सिक्योर करते हैं. क्योंकि बहुत सब छोटे अमाउंट में तो आते नहीं है, तो वो जो भी है उस सबको सिक्योर करने के लिए बहुत सारे कंडीशन आने लगे हैं. जैसे कि मैंने बोला था कि अंडर राइटिंग ये सब क्लॉजेस डिपेंड्स किस तरह का प्रॉब्लम हो सकती है, कौन कौन से चीज को हम लोग सिक्योर कर सकते हैं और क्या क्या हम लोग उसमें बेनिफिट्स दे सकते हैं, तो उस सब क्लॉजेस के अंदर जनरल इंश्योरेंस आ जाता है, जहां पे हम लोग नॉन आफ्टर लाइफ जो भी हम लोग का डैमेजेस हुआ, लॉसेस हुआ, जो भी रिस्क हुआ, सारा चीज को जनरल इंश्योरेंस कवर करते हैं. यहाँ पे जो क्लासिफिकेशन हुआ जनरल इंश्योरेंस, यहाँ पे आपका मैंने यहाँ पे लिखा है, पहला property insurance, motor insurance, liability insurance and personal accident and health insurance. So yahan pe aapka jo bhi maine liya hai, let's talk of starting from property insurance. Property insurance mein aapka kya kya property hai, starting for me my mobile, my laptop, my computer, my bed, my own vehicle, so ya fir mera watches, ऐसा. तो मैं नॉर्मल में एग्जांपल्स ले रही हूँ. तो ऐसा फिर कोई बिजनेसमैन के लिए उसका घर, उसका गाड़ी, उसका अपना फैक्ट्री, उसका बिजनेस फार्म गया. फिर जैसे कि और किसी के लिए घर हुआ, किसी के लिए लैंड हुआ, किसी के लिए
किसी के लिए उसका मतलब हेल्थ हुआ, मतलब ऐसा बहुत सारा। तो प्रॉपर्टीज जहाँ पे आता है जिसी को, तो आपका फिजिकल मतलब टैंजिबल चीजें हैं यहाँ पे, तो वहां पे प्रॉपर्टी हुआ और वहां पे आपका एवरी मोमेंट आपका बिजनेस रन हो रहा है या फिर आप रह रहे हो, घर हुआ, तो आप यहाँ पे इस सब जगह पे क्या हो सकती है? आग लग सकती है या फिर चोरी हो सकती है या फिर आपका जैसे कि जेसीबी हुआ, जैसे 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 कि वहां पे मैंने लिखा है इंजीनियरिंग एंड मिसलेनियस एक्सीडेंट, तो जेसीबी जहाँ पे जाते हैं या फिर वो जैसे हार्वेस्टर हुआ, पावर ट्रिलर हुआ, तो ऐसा बहुत सारी चीजें जहाँ से जो फिजिकली रहता है और वहां पे आग लगने की डर हो या फिर चोरी हो सकता है या फिर बहुत सारे प्लांट्स एंड मशीनरी हुआ, तो वहां पे आपका क्या हो रहा है? तो वहां पे अगर लॉसेस हो रहा है, वहां पे हम लोग किस किस क्लॉज के कारण हम लोग इसको इंश्योरेंस कंपनी से हम लोग एग्रीमेंट करेंगे और प्रीमियम देंगे और कैसे बेनिफिट ले सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल प्रॉपर्टी इंश्योरेंस में हम लोग का मोस्टली जाता है फायर, ठीक है? आपका बिल्डिंग है, नो मैटर इट इज पर्सनल बिल्डिंग जहाँ पे आप रहते हो, रेसिडेंशियल बिल्डिंग बोलते हैं उसको, और या फिर कमर्शियल बिल्डिंग हुआ जैसे मॉल हुआ, शॉपिंग मॉल हुआ, मूवी थिएटर हुआ, या फिर शॉप हुआ, या फिर ज्वेलरी शॉप हुआ, या फिर आपका फैक्ट्रीज, गोडाउन, कुछ भी हुए, तो एनी टाइप ऑफ बिल्डिंग। देन कम्स टू मशीनरी एंड इक्विपमेंट, तो आपका मशीनरी एंड इक्विपमेंट जैसे भी हुआ, पावर ट्रिलर हुआ आपका, जैसे कि वो कंक्रीट मिक्सचर हुआ, ऐसे जो भी मशीनरी और प्लांट्स एंड मशीनरी, जैसे कोई भी फैक्ट्री में जा रहे हो बिना प्लांट्स एंड मशीनरी का वो फैक्ट्री रन नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल प्लास्टिक इंडस्ट्री, ग्लास इंडस्ट्री, सॉयल इंडस्ट्री, एनी इंडस्ट्री, नेम इट, एवरीवेयर यू नीड प्लांट्स एंड मशीनरी, सो एवरीथिंग। देन आफ्टर दैट फर्नीचर, फिक्चर एंड फिटिंग्स, लाइक इन योर होम यू हैव फर्नीचर एंड फिक्चर्स, इन योर ऑफिस यू हैव फर्नीचर एंड फिक्चर, एंड एनी कंपनी और एनी फैक्ट्री यू हैव फर्नीचर एंड फिक्चर एंड फिटिंग्स, लाइक पीपल मतलब मतलब बोलो क्या करते हैं ना, दे ब्यूटिफाई देयर थिंग्स समटाइम्स आउट ऑफ विश और समटाइम्स दैट दे नीड इट। सो वहां पे फर्नीचर, फिक्चर, फिटिंग्स जो भी है, थोड़ी ब्यूटिफिकेशन के लिए, कभी कभी वो बिजनेस रन करने के लिए, वो जो भी चीज के लिए, तो वहां पे वो सब हुआ। तो वहां पे ऑन उसके बाद फिर जो मैंने लिखा है फिनिश्ड गुड्स, स्टॉक इन ट्रांसिट एंड रॉ मटेरियल, तो अगर आपका जैसे कि कोई फैक्ट्री हुआ तो वहां पे आपका वो जो जैसे कि प्लास्टिक इंडस्ट्री फॉर एग्जांपल, सो टू मेक द प्लास्टिक आपको जो जो भी रॉ मटेरियल चाहिए, और फिर उसके बाद वो खत्म होने के बाद जो फिनिश्ड गुड हुआ और बीच में आपको जो भी मटेरियल बाहर से आना जाना हो रहा है, तो जो भी चीज है, नॉट ओनली इन फैक्ट्री, आपके घर में जो भी आपके चीजें हैं, फर्नीचर है, डोमेस्टिक अप्लायंसेस है, एसी, फ्रिज, कूलर, कुछ भी मशीनरी हुआ, डोमेस्टिक अप्लायंस, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम, कुछ भी हुआ, एवरीवेयर द फायर इज ए रिस्क, फायर हो सकते हैं जहाँ पे। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ, यहाँ पे एक टेंट हाउस था, लाइक दे हैव अ शॉप एंड दे आर ए टेंट हाउस, लाइक वहां पे वो जैसे कि शादी एंड फंक्शंस वगैरह होते हैं वहां पे वो उनका वो सारा सामान रखते हैं, टेंट्स एंड कुकिंग यूटेंशियल्स, फर्नीचर्स एंड एवरीथिंग दे हैव। सो ड्यू टू लाइटनिंग दे गॉट शॉर्ट सर्किट एंड दैट शॉप केप्ट कॉट फायर, तो वहां पे वो घर का अंदर का इंटीरियर गया, उसका कलर्स गए जो कलर लगा होगा, एंड उसका जो मेटेरियल से जो भी उसका स्टॉक थे, लाइक टेंट हाउस आइटम्स या फिर जो भी खाना बनाने का चीजें या फिर फर्नीचर जो भी थे या फिर डेकोरेशन आइटम्स कुछ भी थे, तो वो सारे गए। एंड ऑन टॉप ऑफ दैट अगर यहाँ पे उन्होंने इंश्योरेंस लिया है, उन्होंने यहाँ पे कितना सारा चीजों में बोली, देखिए बिल्डिंग बोली, कलर बोली, स्टॉक बोली, मशीनरी बोली या फिर फर्नीचर्स बोली, अगर उन्होंने सारा का प्रीमियम भरा है, लाइक आई नीड दिस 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 लॉसेस अगेंस्ट बेनिफिट बोल के कस्टमर ने बोला है, और वहां पे उन्होंने कंपनी को उसी हिसाब से प्रीमियम दिया है, एंड द लॉस हैपेंड विथ आफ्टर एवरी सर्वे एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, द इंश्योरेंस कंपनी इज बाउंड टू पे द मनी, तो वहां पे आपको पेमेंट हो जाता है।
सेम गोज विथ एनी ऑफिस हुआ, ऑफिस प्रीमिसेस हुआ, वहां पे क्या होगा, आपका एसी हुए, आपका इंटरनेट मतलब राउटर हुए, कंप्यूटर्स हुए, आपका फर्नीचर्स हुए, इवन डॉक्यूमेंट्स लाइक पेपर वर्क, फाइल्स, सो मेनी थिंग्स. तो वहां पे भी अगर आग लगती है ड्यू टू सम एनी एनी ऑफ द रीजन, एक्सीडेंटल रीजन, तो वहां पे क्या होता है, अगर आपका इंश्योरेंस है, डिपेंड्स ऑन द सर्वेयर किस हिसाब से कि क्या क्या लॉसेस हुई थी और उस हिसाब से क्या होगा. अगर आपने सारा क्लॉजेस लिया है, प्रीमियम भरा है, आपको मिलेगा. तो नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट यू आर गिविंग द प्रीमियम एंड यू आर गेटिंग द बेनिफिट. नाउ आई एम टेलिंग यू द हिडन ट्रूथ इन बिटवीन. तो जैसे कि फॉर एग्जाम्पल एक ऑफिस हुआ, और एक एग्जाम्पल के साथ ही हम आपको बोलेंगे. फॉर एग्जाम्पल आपका एक फैक्ट्री, एक फैक्ट्री है. तो हमारा जो इंडिया है, हर जगह पे एजुकेटेड लोग फैक्ट्री नहीं चलाते हैं. लाइक दे कीप देयर पीपल और देयर सीए और अकाउंटेंट, जो कि उन्हीं के बेसिस पे काम होता है. कभी कभी ओनर भी जो है वो एजुकेटेड होते हैं, कभी कभी नहीं होते हैं. और कभी कभी, मैं ये बड़े बड़े फॉर्म्स के लिए बोल रही हूँ, अगर हम छोटे जाएंगे, जैसे कोई गाँव हुआ, विलेज हुआ, वहाँ पे भी छोटे छोटे काम होते रहते हैं, बिजनेस. और गाँव का ही एक एग्जाम्पल लेते हैं. तो एक फैक्ट्री है, वहां पे एक लेडी उसको चलाती है. एंड उसका कोई मतलब ऐसा कुछ है नहीं, उनका कुछ ऐसा एजुकेशन बैकग्राउंड भी नहीं है. ऑन टॉप ऑफ दैट, अगर वो लोग वहां पे आग लग जाती है और उनके अंडर में 25 लड़कियां और काम करती हैं, मतलब उनका वर्कमैन है. और वहां पे उलन उलन का काम होता है, उलन फैक्ट्री है, तो वहां पे उलन का काम होता है. तो यहाँ पे वो लोग विदाउट एनी प्रायर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, दे हैव, दे आर रनिंग द फैक्ट्री एंड इट दे आर डूइंग प्रॉफिट ऑल्सो. एंड दे डोंट हैव प्रॉपर लिस्ट ऑफ एवरी वर्कमैन और एनीथिंग. दे डोंट फॉलो दैट ऑल बैलेंस शीट एंड एवरीथिंग. दे जस्ट नो कि हम लोग अगर 10 10 किलो लेके आ रहे हैं रॉ मटेरियल, हमारा इतना पीसेस ऑफ क्लॉथेस निकलता है. दे नो दैट कैलकुलेशन, लाइक मैनुअल कैलकुलेशन. सो जो ओल्ड लेडी वो वहां पे वो उस फैक्ट्री रन कर रही है, तो वहां पे क्या करा जाएगा, वहां पे अगर वहां उसने इंश्योरेंस ले लिया, बिकॉज उन्होंने लोन लिया था, तो उन्होंने इंश्योरेंस ले लिया. फॉर एग्जाम्पल लोन लिया था बैंक से, लोन तो इंश्योरेंस हो गया. तो वहां पे क्या हुआ, तो वहां पे अगर आग लग जाती है और सर्वर वहां पे जाता है एंड आस्क गिव मी द डॉक्यूमेंट्स, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी आपको बिना डॉक्यूमेंट्स का पेमेंट नहीं करेगी, क्योंकि ये आपका वेरिफिकेशन चाहिए, आपका आइडेंटिफिकेशन चाहिए, आपका कितना स्टॉक था जानना है, आपका कितना प्रोडक्शन होता है वो सब जानना है, आपका कितना रॉ मटेरियल्स आते हैं, आपका परचेज लिस्ट, रिसिप्ट, एवरीथिंग, लाइक आपका कितना का खरीदे किए हो, एवरीथिंग, द नीड राइट. तो आप लोग को बिना प्रूफ का तो कोई कोई ऐसे ऊपर से तो पैसा देगा नहीं. तो वहां पे, तो ये जो मैंने आपको बोला, एक सिनेरियो बोला कि गांव के है, वो लोग का क्वालिफिकेशन है, दे डोंट मेंटेन दिस थिंग्स. तो वहां पे हम लोग ने प्रीमियम लेके उनका इंश्योरेंस तो करवा दिया. ऑन टॉप ऑफ दैट, अगर वहां पे लॉस हुआ, आग लग गई, सब जल गया, घर का मतलब फैक्ट्री का एवरी रॉ मटेरियल, फिनिश्ड गुड, एवरीथिंग इज बर्न्ट, तो वहां पे आपका क्या होगा. और जब सर्वर जाके पूछता है कि आपका कितना था, तो उन्होंने बोला कि हमारा 15 मतलब 15 किलो का रॉ मटेरियल हो सकता है, क्योंकि लेके आए थे हम 2 दिन पहले, या फिर हम लोग का 400 और 500 ड्रेसेस थे, मतलब कुछ भी एक नंबर ले लो, इतना थे. और 2 3 ठो मशीन थे, उसमें से हमारा काम होते थे. तो ऐसा करने से तो वो सर्वर भी कंफ्यूज, इंश्योरेंस कंपनी भी कंफ्यूज कि कैसे करें, किया जाएगा आगे, क्योंकि हमको तो रिसिप्ट चाहिए कि आपने कितना खरीदा था, क्या चीज चाहिए था. और रिसिप्ट तो उन्होंने फैक्ट्री के अंदर रखा था और आग से जल गया, प्रूफ नहीं है. और गांव की चीजें तो आप ऐसा नहीं कि कोई बड़े मॉल से खरीद रहे हो, तो वो जीएसटी आपको प्रॉपर बिल देगा, ये एक पर्ची में लिख देते हैं. तो वहां पे क्या होगा, तो वी हैव दैट एज आई टोल्ड द अटमोस्ट फेथ इनिशियल में मैं बोला था, मतलब बोली थी. तो वहां पे हम लोग क्या देखते हैं ना, हम लोग देखते हैं कि दैट कस्टमर इज जेन्यून एंड वी हैव टेकन द प्रीमियम एंड द सिनेरियो इज ऑल्सो जेन्यून. वहां पे हम लोग, यहाँ पे हम वी आर नॉट दैट स्ट्रिक्ट,
डेफिनेटली वी फॉलो आवर प्रोटोकॉल, बट वहां पे हम लोग जब सिनेरियो देख रहे हैं तो वहां पे डिफरेंट वे हम लोग फिर फॉलो करेंगे कि उसको कैसे पेमेंट किया जा सकता है. तो वहां पे उन्होंने बिना डॉक्यूमेंट्स, नो नो प्रूफ ऑफ लाइक हाउ मच मटेरियल्स दे हैव, हाउ मच लॉसेस दे हैव, बिकॉज दैट ओनर द ओल्ड लेडी सी विल से कि मेरे पास इतना ही था, मेरा 25 लोग थे, उन्होंने इतना काम किया होगा, एक जन 15 ठो करता है तो 15 मतलब 25 जन है तो 15 × 25 इतना इतना मेरा मटेरियल होना चाहिए था अगर 2 दिन काम किए हैं तो उन्होंने अप्रोक्सीमेट बोला. तो वहां पे एक सिनेरियो जैसे ऐसा आ गया तो वहां पे सर्वेयर क्या करेंगे, तो दे कैन यूज मेनी डिफरेंट, बहुत सारे प्रोसेस यूज कर सकते हैं. तो वहां से एक प्रोसेस हम आपको बता रहे जो कि रियल टाइम में हुआ था. एंड वहां पे क्या हुआ था, मतलब वो लोग वहां पे जैसे कि वो फैक्ट्री के अंदर गए तो एवरीवन इज एशेस, लाइक देयर इज नो नो साइन ऑफ एनी एनी प्रोडक्शन और नो साइन ऑफ एनी मटेरियल्स लेफ्ट देयर. तो सब कुछ वो सब धूल मिट्टी हो चुके थे. तो वो लोग क्या किए, तो अकॉर्डिंग टू द ओल्ड लेडी डिस्क्रिप्शन दे कलेक्टेड दैट एस. तो वहां पे वो सबको वो कलेक्ट किए एंड उसी के हिसाब से अप्रोक्सीमेट उन्होंने उतना अमाउंट ऑफ उलन लिए और उस हिसाब से उसको जब जलाने के बाद उसका और इसका डेंसिटी एंड वेटेज कंपेयर किया गया. तो या इट अप्रोक्सीमेट सेम द ओल्ड लेडी इज सेइंग ट्रू. सो यहाँ पे उस हिसाब से एक बार सेटलमेंट हुआ. तो इट्स नॉट टेलिंग कि इट इज द स्टैंडर्ड वे ऑफ डूइंग, बट यहाँ पे कंपनी कस्टमर का पेन पॉइंट को समझता है. तो ऐसा बहुत सारे सिनेरियो हम आपको बोल सकते हैं जहाँ पे आपका जब भी कोई भी फायर इंसिडेंट होता है, आपने पेमेंट किया हुआ है, तो आपका जो क्लॉजेस हैं लाइक आपका फायर के लिए किए हो तो हम लोग आपको फायर के लिए ही पेमेंट करेंगे. आपने अर्थक्वेक के लिए लिया है तो हम आपको अर्थक्वेक के लिए पेमेंट करेंगे. आपने बर्गलरी के लिए लिया है तो हम आपको बर्गलरी के लिए भी पेमेंट करेंगे. आपने मशीनरी ब्रेकडाउन के लिए क्लॉजेस लिया हुआ है तो आपका मशीनरी का कुछ भी ब्रेकडाउन हो रहा है हम लोग करेंगे. आपने आपका पैसा सिक्योरिटी के लिए अगर आपने पैसा दिया है तो हम आपका पैसा भी लॉसेस हो रहे हैं तो वहां पे भी हम आपको करेंगे. इट डिपेंड्स ऑन व्हाट बेसिस कस्टमर वांट्स द पॉलिसी वांट हैज टू बी. तो वो एग्रीगेट होता है दोनों के अंदर में. ठीक है, तो हम लोग जैसे कि प्रॉपर्टी इंश्योरेंस में फायर के बारे में बोले. अभी फायर में जैसे भी आपका कोई भी एसेट हुआ, बिल्डिंग हुआ, तो उस सब चीजों में जो भी आपका जो भी रिस्क हुआ उस हिसाब से आपका पेमेंट होता है. तो यहाँ पे मैंने लिखा है किस तरह का फायर पेरिल्स होते हैं. तो ये फायर लाइटनिंग, मतलब फायर जब बोलते हैं खाली आग तो लगने से नहीं होता है, इट इंक्लूड सो मेनी पेरिल्स अगेन. फायर लाइटनिंग एक्सप्लोजन इम्प्लोजन एंड एक्सप्लोजन इम्प्लोजन इन द सेंस लाइक आप कोई राइस मिल गए हो, बहुत गर्म के कारण उनका जो वेसल होता है एक्सप्लोड हो जाता है, और कभी कभी ठंडा बहुत के कारण कोई कोई जैसे आपने भी देखा होगा गाड़ी मोटरसाइकिल का जो टैंक होता है कभी कभी कंप्रेस हो जाता है. तो इस सब जगह के कारण भी जो भी लॉसेस होते हैं तो वो सब चीज़ें भी डिपेंड करते हैं. तो एयर वो सब भी कवरेज होता है. एयर का ड्रेनेज मतलब आपके घर के ऊपर अगर बहुत सारे मिसाइल्स एंड एरोप्लेन्स जाते हैं और उधर से रेसिड्यू गिरने के कारण आपका डैमेज हो रहा है वो भी मिलेगा. रायट स्ट्राइक मलिशियस डैमेज लाइक आपको स्ट्राइक आपका एक्सीडेंटली कभी लोग दंगे करते हैं, आपके आपका घर है वहाँ पे या फिर फैक्ट्री है तो वहाँ पे आप अटैक किए वहाँ पे मिल जाता है. लेकिन वहां पे कंडीशंस भी ये होते हैं, देयर आर इफ दिस इज द इंक्लूजन देयर आर मेनी एक्सक्लूजन आल्सो. अगर स्ट्राइक डिक्लेयर किया गया है आपके एरिया में, आप स्टिल जा रहे हो और कर रहे हो तो वहां पे आपको मिलेंगे नहीं. तो दैट डिपेंड्स ऑन व्हिच कंडीशन एंड सिनेरियो यू आर फेसिंग. तो आपका ये सब इंक्लूडेड है लेकिन आपका डॉक्यूमेंट्स एंड सिनेरियो सब कुछ मैच करना चाहिए इंश्योरेंस का और एग्रीमेंट के हिसाब से. तो सेम आपका जैसे कि एक्ट ऑफ गॉड जो बोल रहा है, स्टॉर्म साइक्लोन टर्नेडो हरिकेन फ्लॉड इंडनडेशन. इंडनडेशन मतलब पानी जम के, कभी कभी गड्ढे रहते हैं घरों के अंदर या फिर फैक्ट्रीज के अंदर, वहाँ पे पानी जम के भी डिस्ट्रॉय होता है तो वो भी मिलता है. इम्पैक्ट डैमेज अगर आपका वहाँ पे मिसाइल टेस्टिंग हो रहे हैं या फिर वहाँ पे रेलवे आपका घर के साइड में रेलवे गया है तो बिकॉज ऑफ दैट वाइब्रेशन एंड एवरीथिंग अगर इम्पैक्ट हो रहा है तो वहाँ पे भी होता है. अगर लैंड स्लाइड हो रहे हैं या फिर कुछ भी हो रहा है तो उस हिसाब से कभी होते हैं, या फिर जैसे कि आपका
बहुत सारे ऑफिस में आपका जैसे कि फायर अलार्म होते हैं, या फिर जो पानी गिरते हैं जो ऑटोमेटिकली आजकल जो मशीन यूज हो रहे हैं, अगर पानी गिरने के कारण भी तो बहुत सारे लॉसेस होते हैं, तो वहां पे अगर वो लोग ओवरफ्लो हो रहे हैं, बर्स्टिंग हो रहे हैं, तो और मिसाइल टेस्टिंग का भी होता है, तो ये सब फायर में आते हैं. तो सेम आफ्टर आ जाता है कि बर्गलरी. बर्गलरी में आपका क्या होता है ना, फोर्सफुली आपका कोई इंटेंट कर रहा है, मतलब आपको ऐसा मैं खड़ी अब मेरे से कोई लेके चला जा रहा है, फाइन, बट इट शुड हैव टू बी फोर्सफुली. आपका कोई भी दुकान है वहां पे कोई फोर्सफुली अटेंड कर रहा है, थेफ्ट हो रहा है, तो वहां पे जो भी हो रहा है विद प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स, अगेन लाइक FIR पुलिस के पास जाएगा, आपने इन्फॉर्म किया था, आपने कितना सेफ्टी मेजरमेंट यूज किया था, तो ऑन डिपेंड ऑन एवरीथिंग बर्गलरी इंश्योरेंस पे पेमेंट होता है. उसके बाद इंजीनियरिंग सेक्टर, जैसे मैं बोली, मैं जैसे कि आपका फैक्ट्रीज हो गया, मशीनरी बैकग्राउंड हो गया, कंट्रैक्टर पॉलिसीज लाइक ऑल द CPM, CPM इन द लाइक द हार्वेस्टर, पावर ट्रिलर, या फिर कंक्रीट मिक्सचर, ये सब का जो भी लॉसेस हो रहे हैं, जैसे कि कभी कभी कुछ कुछ गाड़ियां ऐसा होते हैं जिनका ओन ओन व्हीकल, मतलब ओन टायर्स नहीं होते हैं, दे नीड सम अदर व्हीकल टू टेक देम फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, सो इन ट्रांजिट, सो इन दैट टाइम ऑल्सो लाइक अगर कोई ज्यादा हैवी मशीनरी हुए, कभी कभी रोल हो जाते हैं ओवरलोड कारण, या फिर जैसे कि बड़े बड़े पहाड़ों के पास काम होते हैं, मतलब तो वहां पे भी ड्यू टू ओवरलोडिंग या फिर ओवर टर्निंग जो भी लॉसेस होते हैं, तो प्लांट्स एंड एवरी इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट भी ये सभी फायर में आते हैं. उसके बाद हम लोग आते हैं मोटर इंश्योरेंस, जो कि वेरी बहुत बड़ा पार्ट होता है इंश्योरेंस की लाइफ में. वहां पे आपका खुद का डैमेज तो वो पूरा करते ही हैं, लाइक ओन डैमेज वो पूरा करेंगे ही करेंगे. ऑन टॉप ऑफ दैट वहां पे दो एक्स्ट्रा चीज देते हैं, जो कि एक तो होता है पर्सनल एक्सीडेंट और एक तो लाइबिलिटी. मोटर इंश्योरेंस में हम लोग जब भी हम लोग कभी अपने व्हीकल के लिए लेते हैं, तो इंश्योरेंस उसका सिक्योरिटी के लिए, तो वहां पे आपका ड्यू टू एक्सीडेंटल, ऐसा नहीं कि आप खुद से कुछ कर दे रहे हो मिल जाएगा, ऐसा नहीं, एक्सीडेंटल कुछ भी हुआ तो वहां पे आपका जो भी ओन डैमेज हुआ या फिर थेफ्ट हुआ, जो भी हुआ उसका बॉडी का कुछ भी इंजरी हुआ, तो वहां पे मिलेगा. ऑन टॉप ऑफ दैट उसके बाद अगर ड्राइवर चला रहा है एंड ही डाइड, तो पर्सनल एक्सीडेंट के कारण उनको भी एक तो पर्सनल एक्सीडेंट कवरेज मिलता है, जो कि आजकल IRDA जो है हमारा इंश्योरेंस का, जैसे कि इंश्योरेंस सेक्टर जो है ना बैंकिंग सेक्टर के बाद ही आता है, लाइक तो उसी हिसाब से IRDA जो हमारा ये रूल सेट करता है, तो उसी हिसाब से पर्सनल एक्सीडेंट डैमेज कवर भी होता है उसमें, अगर इन केस ऑफ ड्राइविंग द पर्सन डायड, द ओनर ऑफ द व्हीकल डायड, सो दे विल गेट द कंपनसेशन लाइक एन डेथ बेनिफिट टाइप, तो ये आपका आ जाता है, ये जनरल इंश्योरेंस में आता है. और एक तो आता है थर्ड पार्टी कवरेज, जो कि लाइबिलिटी होता है, तो वहां पे क्या होता है आपका, अगर आप गाड़ी चला रहे हो, आप ड्यू टू एक्सीडेंट आपने कोई थर्ड पर्सन को या फिर थर्ड प्रॉपर्टी को इंज्योर किया, एंड द पर्सन इज नो मैटर ऑफ लाइक ही इज ए लेबरर और ए बिग इंडस्ट्रियलिस्ट, जो भी हुआ उनका जो भी कंडीशंस आएंगे, लाइक उसका कितना अर्निंग था, एज था, ड्यू और जो लेबर कोर्ट में उनका डिसीजन होगा कि भाई इसका इतना इतना वो जी सकता था, इतना कमा सकता था, ड्यू टू आपके वजह से उसका डेथ हो गया, तो वहां पे अगर मैंने गाड़ी चलाने टाइम पे मैंने किया तो मुझे वो पेमेंट करना होता, अगर मैंने इंश्योरेंस किया है और ड्यू टू एक्सीडेंट इट हैपेंड, तो मेरा इंश्योरेंस कंपनी विल टेक केयर ऑफ दैट थर्ड पार्टी लॉस. थर्ड पार्टी लॉस कैन बी अनलिमिटेड, तो डिपेंड्स ऑन किसको हम हार्म कर रहे हैं, और डिपेंड्स ऑन लेबर कोड कितना उसके लिए बजट दिखा रहा है, लाइक नो मैटर इट कैन बी 1,000 करोड़ और मे बी इट कैन बी 10,000, जो भी बोल रहे हैं उसी हिसाब से उसको पेमेंट होता है थर्ड पार्टी का, अनलिमिटेड होता है. लेकिन थर्ड पार्टी प्रॉपर्टी अगर डैमेज हुई, उसका एक तो लिमिटेशन होता है 7.5 लाख का होता है, अगर कोई बाउंड्री टूटा, कुछ हुआ, मतलब आपका गाड़ी गाड़ी लगा देने के कारण, तो ये मोटर इंश्योरेंस का आता है. नेक्स्ट आता है आपका सेम चीज हम जो बोले, मोटर आपका थेफ्ट हुआ, फायर लगे, या फिर टेररिस्ट अटैक हुआ, या फिर आप जा रहे हो कोई भी इंपैक्ट के कारण पत्थर गिरे, या फिर कुछ भी एक्सीडेंटली आपका कुछ भी हो रहा है, तो ये आपका मोटर में कवर हो जाता है. तो ये जो नेक्स्ट हमने लिखा था कि मोटर इज वेरी बिग, जो कि हम हमारे अभी के राइट नाउ सब लोग का कंफर्म इंश्योरेंस होना जो बोला जा रहा है, तो उस जगह पे ये वहां पे रहता है. तो मोटर में आईडी भी बहुत, मतलब इंश्योर डिक्लेयर वैल्यू बहुत बड़ा इम्पोर्ट पैक करता है, क्योंकि उसी का वैल्यू के हिसाब से आपका गाड़ी का वैल्यूएशन होता है, एंड सेम तो उसी हिसाब से एवरी ईयर उसका डिप्रिसिएशन होता है, पहला 6 मंथ के अंदर में 5%, देन उसके बाद 15%, एंड डिपेंड्स ऑन एवरी ईयर उसका डिप्रिसिएशन कम, मतलब उसका जो वैल्यू होता है ना गाड़ी का
वो एवरी ईयर उस इस परसेंटेज के हिसाब से घटने लगती है. पहले साल 5%, नेक्स्ट ईयर से 15, 20, 30 up to 50, उसके बाद से 50 में कॉन्स्टेंट रह जाएगा. ठीक है, तो सेम चीज अगर कोई इंसान अच्छा ड्राइव कर रहा है, लाइक नो मैटर इज टू व्हीलर फोर व्हीलर और ट्रक और एन ट्रैक्टर एनीथिंग, अगर वो ड्राइव अच्छा कर रहा है एंड देयर इज नो एक्सीडेंट एंड ही इज टेकिंग द पॉलिसी इन टाइम एवरी टाइम, सो ही इज एलिजिबल फॉर ए नो क्लेम बोनस. क्योंकि उनका क्लेम नहीं किया है तो ही इज डिक्लेयर्ड एज ए गुड ड्राइवर, तो उसके लिए भी नो क्लेम बोनस मिलता है, जो कि बोनस के हिसाब से हम पैसा तो नहीं देते, उसको हम लोग डिस्काउंट देते हैं उसका नेक्स्ट रिन्यू टाइम पे. फर्स्ट ईयर में तो पहला बार किया तो नहीं हुआ, नेक्स्ट ईयर में अगर उसका क्लेम नहीं हो तो 20% डिस्काउंट अगेन आफ्टर नॉर्मल डिस्काउंट जो दिया जाता है. सेम इज गॉन आउट टू सिक्स ईयर तक 50% तक मैक्सिमम लिया जा सकता है. देन सेम उसके बाद हम आए लाइबिलिटी इंश्योरेंस में. लाइबिलिटी इज वेरी बिग, मतलब बहुत बड़ा रिस्क होता है, क्योंकि आपका आप नो मैटर आप खुद गाड़ी चला के किसी को हार्म कर रहे हो, या फिर आपका घर है, कोई कोई आया था, फैन गिर गया, कुछ हुआ, या फिर कोई शॉप में गए हो, कुछ हो गया वहां पे हो गया, मतलब यहाँ पे आप खुद लॉस नहीं हो रहे हो, आपके कारण आपका मतलब जहाँ पे आपका एसेट है या फिर वहां के कारण जो भी हार्म हो रहे हैं, लाइक आपका कोई कंपनी है वहां पे वर्कमैन काम करते हैं तो वो लोग का लॉसेस हो रहा है, या फिर कोई पब्लिक लाइबिलिटी, पब्लिक लाइबिलिटी जैसा मैंने बोला कि अगर आपका दुकान है, कोई इंसान आया है एंड जो ऑटोमेटिक डोर्स होते हैं उस दोनों के बीच में प्रेस हो गया, अगर उनका कुछ इंजर्ड हुआ तो उसका भी लॉसेस आप पे कर सकते हो. ऐसे ही सेम चीज प्रोडक्ट का, आप कोई भी प्रोडक्ट ट्रांजिट टाइम पे आपका जो भी है उस हिसाब से आपका उसका लॉसेस कर सकते हो. प्रोफेशनल लाइबिलिटी मतलब जो अगर मैं आई एम द वेरी बिग पर्सन फॉर माई कंपनी एंड आई एम एडिंग सो मच वैल्यू टू माई कंपनी, सो ऑन दैट अगर मेरा कुछ मेरा डिमाइज के बाद अगर कंपनी को लॉसेस हो रहा है तो कंपनी विल पुट ए लाइबिलिटी इंश्योरेंस फॉर इन माई नेम, लाइक ऑन देयर एलिजिबल वर्कमैन नेम. तो वहां पे क्या होता है ना, उनका वो सब ये सब बहुत सारे चीजें में वो लोग अपना रिस्क रिड्यूस कर सकते हैं. ठीक है, तो ये सब वही सब है. तो ऑन टॉप ऑफ दैट हम और एक तो भी बोलते हैं फिडेलिटी गारंटी. जैसे कि आप कोई भी दुकान में हो रहे हो, आप कभी कभी होता है ना जेवर का दुकान हुआ, नॉर्मल दुकान हुआ, आपका जो पैसे आते हैं दुकानों में, तो वहां पे क्या होता है ना, आप एक ट्रस्ट वर्दी वर्कमैन रखे रहते हो जो कि आपका दुकान से पैसा बैंक तक ट्रांसफर करता है या फिर घर तक ट्रांसफर करता है. तो ड्यू आप बिलीव करते हो, इसीलिए आपको उस इंसान को इतना पैसा देके वो आपके दुकान से वो डेस्टिनेशन प्लेस तक वो लेके जाता है. अगर वो इंसान डिसऑनेस्ट निकला बाई चांस, तो वो वहां से ही पैसा लेके कहीं पे चला गया, तो वहां पे भी आप उसका कवरेज ले सकते हो, क्योंकि यू डोंट नो द व्हिच पर्सन टू ट्रस्ट और नॉट ट्रस्टिंग. तो वहां पे आप फाइनेंशियल लॉसेस वहां पे भी कवर कर सकते हो बाय टेकिंग दिस फिडेलिटी गारंटी इंश्योरेंस. द सेम आप मनी का इंश्योरेंस जो कि आपके दुकान में सेफ में हुआ, काउंटर में हुआ, या फिर आप पैसा मतलब एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है वहां पे भी जो लॉसेस होते हैं वहां पे भी आप उसको कवर कर सकते हो. एंड नेक्स्ट कम टू द हेल्थ इंश्योरेंस. हेल्थ इंश्योरेंस भी बहुत बड़ा फैक्ट मतलब फैक्ट ये करता है, मतलब आपका इंश्योरेंस लाइफ में, जनरल इंश्योरेंस में. वहाँ पे यहाँ पे क्या होता है ना, वी डोंट नो व्हिच डिजीज विल कम टू अस एट व्हिच एज और व्हिच टाइम एनीथिंग. सो यहाँ पे कंडीशंस बस इतना ही है कि कस्टमर को एक दिन मतलब 24 आवर्स हॉस्पिटलाइजेशन होना होता है और एक्सीडेंटल फर्स्ट डे से कवर होता है. और अगर हॉस्पिटलाइजेशन हो रहा है वहाँ पे आपका दो तरह का मतलब सेटलमेंट होता है, या फिर कैशलेस जहाँ पे आपको पैसा कुछ देना नहीं पड़ेगा, या फिर बाद में रीइंबर्स कर सकते हो. लाइक डिपेंड्स ऑन आप टाइप हॉस्पिटल में जा रहे हो कि अलग हॉस्पिटल में जा रहे हो. तो हेल्थ इंश्योरेंस में जो कवर होते हैं यहाँ पे इंडिविजुअल, फैमिली, ग्रुप, स्टूडेंट, क्रिटिकल इलनेस, हॉस्पिटल कैश, सीनियर सिटीजन, टॉप अप पॉलिसी, मतलब कुछ भी. ये भी बहुत सारा बहुत बड़ा एरिया है इंश्योरेंस मतलब जनरल इंश्योरेंस के अंदर. एंड इट इज ऑल्सो बूमिंग क्योंकि आजकल एवरीवन इज वेरी मच वरीड बिकॉज नाउ द पैंडेमिक सिचुएशन लाइक कोरोना COVID-19 केम. सो दैट टाइम नोबडी नोज. सो नाउ इफ समवन इज हैविंग दैट हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी एंड ही इज द मनी इज गोइंग लाइक एनीथिंग इफ सम एग्जाम्पल. सो यहाँ पे अगर हेल्थ पॉलिसी है और उनका कुछ महीना महीना उनको हॉस्पिटल में रहना पड़ रहा है, तो अगर हेल्थ पॉलिसी है एंड इट इज पेएबल तो ही हैज नो वरी लाइक फाइनेंशियल वाइज. दिस इज ऑल्सो फाइनेंशियल वाइज.
तो यहाँ पे भी आपका स्टार्टिंग फ्रॉम रजिस्ट्रेशन, जब भी आप हॉस्पिटल जाते हो, स्टार्टिंग फ्रॉम रजिस्ट्रेशन टू योर डिस्चार्ज, आईसीयू, नर्स चार्ज, बेड चार्ज, मेडिसिन चार्ज, ऑपरेशन चार्ज, टेस्ट चार्ज, एनीथिंग, एवरीथिंग इज पेबल. एंड देर आर लॉट्स ऑफ कंडीशंस, लाइक डिपेंड्स ऑन द पॉलिसीज, लाइक जैसे कि हमने बहुत सारे प्लान बोला, डिपेंड्स ऑन विच प्लान यू आर टेकिंग, सो ऑन दैट प्रीमियम्स विल बी डिफरेंट, डिपेंड्स ऑन योर एज और द टॉपअप पॉलिसीज, लाइक हाउ आई टोल्ड, लाइक सम एक्स्ट्रा थिंग, लाइक आपको कभी कभी हेल्थ के साथ, मुझे अगर कैंसर भी हुआ तो हमको लेना है, अगर इसके साथ साथ अगर मैं कहीं पे एक्सीडेंटल कुछ हो जा रहा है और उसके लिए मैं एक, अगर मैं 2 लाख का की हूँ, मुझे एक्स्ट्रा के लिए चाहिए, तो उसके हिसाब से आपका डिफरेंट डिफरेंट कस्टमाइज होता है. तो हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स आर ऑल्सो वेरी मच इम्पोर्टेंट, क्योंकि वहां पे आप अपना हेल्थ को सिक्योर कर देते हो फाइनेंशियल टर्म ऑफ कंपनसेशन के हिसाब से. तो नेक्स्ट, पर्सनल एक्सीडेंट. तो पर्सनल एक्सीडेंट जब होता है आपका, जब भी नॉर्मली रोड एक्सीडेंट हुआ या फिर ड्यू टू सम सिनेरियो यू गॉट एक्सीडेंट, तो वहां पे इंसान या फिर परमानेंट डिजेबल हो जाता है, या फिर पार्शियल डिजेबल होता है, या फिर टेम्पररी डिजेबल होता है, या फिर उसको उस टाइम के लिए कुछ क्लेम चाहिए होते हैं, जो कि मतलब फॉर एग्जाम्पल किसी का दांत टूटा, किसी का 2 हड्डी टूटे, तो वहां पे वो हॉस्पिटल में कुछ टाइम के लिए रहने के लिए तो उसको जो कंपनसेशन चाहिए होता है, या फिर कुछ दिन के लिए वो हॉस्पिटल में रहा तो हॉस्पिटल केस के लिए चाहिए होता है. अगर उसका परमानेंट डिजेबिलिटी हो गया, वो अर्न नहीं कर पा रहा है वो इंसान, तो उसका चिल्ड्रन को पढ़ाने के लिए इन फ्यूचर, लाइक अगर वो परमानेंट डिजेबिलिटी हो गया और उन्होंने ये सब प्लान लिए हैं कि उसका चिल्ड्रन अप टू सर्टन एज तक, मतलब अगर मैं 20 लाख मैंने लिया है पर्सनल एक्सीडेंट, और वहां पे मैंने चिल्ड्रन के लिए मैंने 40 लाख का कवर लिया है, एंड वहां पे अगर मैं टोटल डिसेबिलिटी हो जा रही हूँ या फिर मैं इनकम करने के लिए इनकैपेबल हूँ, तो वहां पे मेरे चिल्ड्रन को लिए वो 40 लाख वो लोग देंगे, नो मैटर अप टू मतलब वो व्हाट एज जो भी है, वो अपना 40 लाख का कवरेज देंगे, मेरे जो भी जितना भी बच्चे होंगे उस हिसाब से वो लोग कवरेज होंगे. तो सेम गोज फॉर एम्बुलेंस चार्ज, हॉस्पिटल केस, ऐसा बहुत सारे चीजें होते रहते हैं. उसके बाद आपका आए, ये हो गया आपका टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस, लाइक लाइफ एंड जनरल. सो इन ए जिस्ट आई हैव सेड, लाइक आपका जो भी लाइफ हुआ वो आपका कवरेज हुआ लाइफ इंश्योरेंस में, अपार्ट फ्रॉम दैट जो भी हुआ सब कुछ जनरल इंश्योरेंस में. देन अभी हम लोग आते हैं द इंश्योरेंस ब्रोकिंग सर्विसेज. यहाँ पे इंश्योरेंस इंडस्ट्री जो है ना, वो सोलो प्ले करता है, लाइक दे मतलब मैं एंटिटी हूँ, मैं एक कंपनी हूँ, इंश्योरेंस में अपना बेनिफिट्स देती हूँ जो भी देती हूँ, तो उस जगह पे आपका जो भी इंश्योरेंस का जो भी बेनिफिट्स हम दे रहे हैं, तो वहां पे आपका वो डायरेक्ट मैं कस्टमर के साथ मैं रिलेट करती हूँ, लाइक इंश्योरेंस मैं इंश्योरर हूँ, इंश्योर्ड पर्सन कस्टमर हुआ, हम दोनों डायरेक्टली हम लोग कॉन्टेक्ट करते हैं. लेकिन यहाँ पे जो ब्रोकिंग सर्विसेस आया, तो यहाँ पे इंटरमीडिएटरी आ जाते हैं, यहाँ पे एजेंट आ जाते हैं, लाइक ब्रोकर. तो यहाँ पे ये सर्विसेस पहले नहीं था, आजकल शुरू हुआ है, एंड इट इज ऑल्सो गोइंग वेरी गुड, क्योंकि यहाँ पे इंश्योरेंस अपना ब्रोकर खुद चूज करता है, या फिर एजेंट चूज करता है, या फिर दे आर विलिंग टू इंटरेस्ट देयर कॉर्पोरेट, तो वो लोग सेम काम करते हैं एंड सेम चीज प्रोवाइड करते हैं कस्टमर को, जो कि इंश्योरेंस कंपनी का सारा एग्रीमेंट फुलफिल करता है. ठीक है, तो यहाँ पे कोड ऑफ कंडक्ट ऑफ ब्रोकर जो कि आपका सिलेबस में है, तो ये इट इज वेरी मच इम्पोर्टेंट, क्योंकि जब भी कोई इंश्योरेंस ब्रोकर हुआ या फिर एजेंट हुआ या फिर इंश्योरेंस कंपनी हुआ, जो फॉर एग्जाम्पल आई एम वर्किंग फॉर ए आई एम वर्किंग इन ए इंश्योरेंस कंपनी, एंड मैं जब भी मेरे कस्टमर के पास जाती हूँ, जो भी मुझे नॉलेज है, तो मैं अपना जो भी डिग्लिजेंस हुआ और जो भी मैं जिस हिसाब से मेरे क्लाइंट्स के साथ डील करती हूँ, तो मैं अपना सारा एग्रीमेंट्स क्लॉजेस उनके सामने रखना है. जो भी मुझे बोलो प्रीमियम मांगते हैं, कोटेशन देना होता है, जो भी चॉइसेस उनका, ये चॉइसेस है या वो चॉइसेस है, उनको 2 4 चॉइसेस हमने उनको एक्सप्लेन करते हैं या फिर रेकमेंड कर सकते हैं, या फिर आपका जो भी प्रीमियम के अपार्ट उसके बाद अगर कुछ इश्यू हुआ, क्लेम प्रोसीजर, सब कुछ उनके पास ओपनली रखना होता है. तो ये सब चीज आपका जो भी है कोड ऑफ कंडक्ट में आते हैं, जो कि वेरी मच इम्पोर्टेंट, क्योंकि आप हम खुद के अपने मेंबर्स के ऊपर, एसोसिएशन के मेंबर के ऊपर भी आप लोग उनको क्रिटिसाइज नहीं कर सकते, या फिर दूसरे कंपनी के भी ऊपर भी नहीं बोल सकते, इट्स लाइक अनएथिकल. एंड ऑल्सो आपका जो भी अपना खुद का प्रोडक्ट्स है या फिर कुछ जो भी चीज़ें हैं, आप उसको कस्टमर को बोल के मिनिमाइज कर सकते हो कंफ्लिक्ट को, या फिर जो भी IRDA के रूल होता है, जो कि हमारा
इंश्योरेंस फॉलो करता है, तो उसी हिसाब से आप उन्हीं को बिजनेस का सारा ट्रांसपेरेंट रूल समझाते हो. सो इट्स कोड ऑफ कंडक्ट फॉर अ ब्रोकर और द एजेंट, ये दोनों फुलफिल करते हैं एंड बोथ वर्क्स इन द ऑटमोस्ट गुड फेथ, बोथ आर ट्रांसपेरेंट टू इच अदर एंड द केयर डेफिनेटली दे हैव टू शो द केयर ऑल्सो फॉर द कस्टमर. The next, I can say the in your syllabus I have seen like there is an insurance agent and insurance broker. The agent, so for example, I'm working in a company, a insurance company, and they hired me, and I'm meeting my clients. So I am the agent, and I will for the client I am the face of the company because they don't know the company, right? So in that moment, whatever I am saying, I should be truthful to the customers, and I should agree. Disclose every agreement to the customer so that we both mutually can agree to our policies and we can build a relationship. So it is from one agent to the customer. And the insurance broker now, aajkal the company is hiring different entities, like for example banker, motor dealer, like insurance company, they are hiring banks, like if they have loans, like they will facilitate the insurance directly. सो वहाँ पे आपका इंश्योरेंस एजेंट का काम नहीं होता है. वहाँ पे अगर बैंक में जाके कुछ लोन होते हैं तो टू सेव देयर एसेट्स, तो वहाँ पे वो लोग इंश्योरेंस करवाते हैं अपने एसेट्स सबका, जब तक वो लोन पूरा नहीं होता है, जब तक वो बैंक का अपना ओन प्रॉपर्टी होता है. तो वहाँ पे इंश्योरेंस वो उन्होंने एक तो इंटरमीडियरी बना देता है ताकि बाय द बैंक द इंश्योरेंस कंपनी एंड बोथ मतलब बोथ द बैंक बोथ कैन अर्न. And in the sense like it is a if their insurance is happening, they will give them a compensation like a commission. So it happens in the insurance broker. It's not only bank, it can be motor dealer or any financial institute, anything. So it depends on the which entity is agreeing for the insurance company. The next and the last I can say the type of brokers. So in insurance like the direct brokers, like which is the general insurance or the life insurance, like direct which we are dealing with, that is the direct broker, we are directly dealing with the customer. And here yahan pe jo bhi hum logo ka losses hota hai directly, to wo hum log directly solve karte hain aur bhi premium lete hain aur hum hi log hi usko repayment karte hain. For example, ek bahut bada company hua, लाइक बड़ा एल्यूमिनियम इंडस्ट्री हो गया फॉर एग्जाम्पल, थाउजेंड्स एंड करोड़ का उसका टर्न ओवर है और वो पूरा खत्म हो जाता है, उसका इंश्योरेंस है हम लोग के पास, अब बहुत खराब खत्म हो जाता है. तो कोई कंपनी का इतना नेटवर्क नहीं होता है कि उसके ऊपर 1,000 करोड़ का पैसा वापस दे दे, राइट? तो उस तरह का सिनारियो में री इंश्योरेंस ब्रोकर्स कम्स. वहां पे क्या होता है ना, इंश्योरेंस कंपनी जो लेके आता है अपना प्रीमियम, फिर वो क्या करता है ना उसी चीज को, मतलब फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी है उसका 1,000 नेटवर्क का ये है, मतलब नेटवर्थ है, तो हम उसका प्रीमियम लेके आ गए. तो अगर हमको पता है कि इसका अगर लॉसेस हुआ तो 1,000 करोड़ हमारे पास नहीं है जो कि हम उसको दे पाएंगे, तो फिर हम उसको री इंश्योरेंस कर देते हैं. और एक तो जो कि हमारे इंडिया में एक ही तो है नेशनल इंश्योरेंस, नेशनल री इंश्योरेंस है, और जो कि गवर्नमेंट का है, और मतलब जो बड़े बड़े रिस्क होते हैं तो सारे इंश्योरेंस कंपनी वहां पर जाकर री इंश्योरेंस करवाते हैं. तो वहां पे अगर हम लोग री इंश्योरेंस करवा रहे हैं तो अगर कुछ भी लॉसेस हो रहा है तो He help us to grow. हम एक साथ पूरा पैसा खत्म नहीं हो जाएगा, वहां पे हम लोग उनसे हेल्प ले सकते हैं. और जो कंपोजिट ब्रोकर हुआ तो यहाँ पे दोनों मिला के होता है, जो कि डायरेक्ट एंड रीइंश्योरेंस दोनों को मिला के होता है. तो इट्स ऑल अबाउट द इंश्योरेंस लाइक या टोटल इट्स ऑल अबाउट इफ आई विल से इन अ जिस्ट लाइक इंश्योरेंस रिस्क से शुरू होता है और रिस्क जो होता है वो आपका ट्रांसफर होता है आपका फाइनेंशियल कंपनसेशन देके, और वहां पे आपका जो लाइफ इंश्योरेंस हुआ फिर जनरल इंश्योरेंस हुआ, दोनों थ्रू एजेंट या फिर ब्रोकर जिसके साथ भी हुआ, तो विथ अटमोस्ट गुड फेथ एंड जो कोड ऑफ कंडक्ट के साथ वो लोग अपना रोल प्ले करते हैं, एग्री करते हैं एक कस्टमर और एक इंश्योरेंस कंपनी के अंदर, एक प्रीमियम देते हैं और एक एग्री होते हैं कि आपको इस चीजों के हिसाब से आपको मिलेगा, एंड ऑन टॉप ऑफ दैट द इंश्योरेंस इज पेएबल. सो एक तरह का फाइनेंशियल कंपनसेशन होता है. So this is all about insurance. So thank you guys. No, before I thank you, I will not give you one thank you, but I will give you three thank you. But before that, I have two doubts in my mind. Okay. Because I would like to know. First of all, we understood
that in case of general insurance, it is not undertaken to earn a profit. Fine, because I have insured or health insurance, whatever expenditure will be incurred during the course of the hospitalization, I will get it. Even if I go for 10 policies also, I will not get more than that. Fine, that I understood. Yeah. Suppose I have insured my stock and I will get the value of the stock only, not more than that. In case of life, what is the limit? That is the question. In case of life, there is like that, as I told before, ki first you have to see which conditions and which customized plan you are taking. Like for example, you are going for a term loan of term plan of 1 crore. So you have to pay for 1 crore premium wala jo bhi aapka age limit hai, usi hisab se aap pay karoge. जनरल इंश्योरेंस में जब भी लॉसेस होते हैं अनलिमिटेड होता है, लेकिन यहाँ पे आपको एग्रीगेट होता है कि 1 करोड़ अगर मेरा है तो अगर मेरा लॉस हो रहा है तो आई कैन गेट ओनली 1 करोड़. अगर 50 लाख का मैंने लिया है तो 50 लाख. अगर लॉसेस ज्यादा भी हुआ, अगर मैंने प्रीमियम इफ आई एम पे आई हैव पेड फॉर ओनली 10 लाख तो आई विल गेट 10 लाख ओनली. नो नो, प्रोबेबली अ बिट कम्युनिकेशन गैप इज देयर. माय पॉइंट इज दैट आई हैव अ कार, दैट कार इज 5 इयर्स ओल्ड. So the residual value or after the depreciated value is 50% of the car. So I purchased it for 10 lakhs. Now the value is 5 lakhs. So something goes wrong, my claim will be limited to 5 lakhs only after compiling all the conditions. Suppose I fulfill all the conditions. That I understood. My question is that whether I am eligible to get an insurance cover for my life, for any amount I like. That is my question. Yeah, I'm ready to pay the premium. I'm ready to comply the conditions. When you are going in general insurance, like motor insurance plan, no, life there insurance. If in life insurance you are talking about particularly, so there to which plan you are taken, like for 1 crore, so 1 crore only you will get. There is no matter. Is there any limit to that? There is no limit. It's more than 10 crores or something, because the values depends. There are lots. You can start from 2 lakhs to more than 10 crores, 1,000 crores it goes. That is what I am asking. There is no limit. And definitely, if I want like 10 crores of life insurance. So for that, yes. I should have that much money to pay the premium. That's a part. Here, life cannot be valued in a particular manner. It is valueless. I mean, any amount of policy one can take. Any amount. For example, take an example. He has the capacity to pay the premium. Yes. It depends on his occupation and for example, it's a big industrialist like the Ambanis and the Tatas and Billas like that. So they have like thousands, crores and more turnovers, right? So for them, if they have to secure their life, so it can go more than anything. So we cannot ask them to limit, you should be take the premium up to 1 crore or 10 crores like that. It can go more than thousands, crores. So there they have the capable of give the premium. So in that way, it is limitless actually, and mostly depends on the situation and the customer. The company customize it and the premiums for the life. Thank you very much. First, thank you is for accepting our invitation to take an online class. Second, thank you is for making the viewers and listeners aware of the insurance policies, both life, non-life and health. And the third big thank you is for motivating the listeners and viewers to take out insurance policies. So thank you, madam. Thank you a lot for all these things. I also thank my colleague, Mr. Maharana, and my colleague, Rudra, for helping us. It will be a wonderful video. I request Rudra to see it, and if necessary, some edition may be there after editing. It should be preserved in the university for the benefit of the learners. Thank you once again. We hope that you will be accepting our invitations if required in future. Declare the online class to be closed here, and the participants may delink from the link. Thank you, Rudra. Thank you very much. Thank you, ma'am. Thank you.